Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. غذاؤں میں شامل کریں گے تو ہم بھی ایسے ہی صحت مند رہیں گے. صحیح. سو آج یہ تمام چیزیں آپ کو ملنے والی ہیں. رہیے گا ساتھ کیونکہ ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ. خوش آمدید جناب. چھلکے، بیج اور پتے، یہ تین چیزوں کی افادیت جو ہے یہ آج آپ جاننے لگے ہیں پروگرام میں. اور سب سے پہلے ہم فرح کے پاس جا رہے ہیں کہ کچھ چیزیں پہلے پیٹ پوجا پھر کام. بالکل بالکل. ایسی چیز کہ دماغ چلے، دماغ طاقت آئے، توانائی آئے، تو پھر دوسرے کام کریں گے نا. ایسی چیز بنانی چاہیے جس سے آپ کے اندر انرجی، مقابلہ کریں، باتوں میں مقابلہ کریں، کام میں مقابلہ کریں، پڑھائی میں مقابلہ کریں، ہر چیز میں مقابلہ کریں. آپ ہمیں کھلانے والی ہیں اس سے ہی نہیں ہمارا دماغ چلے گا. دماغ چلے گا آپ کا، انرجی آئے گی. میں بہت اچھا اور بیجوں سے میں حلوہ بنانے والی ہوں، مٹھائی بنانے والی ہوں. ٹھیک ہے. اور وہ والی مٹھائی آپ ایک مہینے تک رکھ سکتے ہیں، وہ خراب نہیں ہوگی آپ کی مٹھائی. بچوں کے لیے تو بہت ہی اچھے، جو لوگ بچوں میں جو بچے ہیں پڑھائی میں دل نہیں لگاتے اور ان کو جو یاد کرواؤ تو ان کا دماغ چلتا نہیں ہے، بھول جاتے ہیں، پچھلا بھول جاتے ہیں، اگلا پڑھتے تو پچھلا بھول جاتے ہیں، ان بچوں کے لیے بہت زیادہ بیسٹ ہے. میں بھی ایسا ہی بچہ ہوں. بھی ایسی بچی ہے. اور جب بزرگ افراد جو ہمارے گھر میں ہوتے ہیں، ہمارے ابو نانا دادا جن کے گھر میں بزرگ ہیں، ان کے ٹانگوں میں بڑا درد ہوتا ہے، ان کے سر میں درد رہتا ہے، ہڈیوں میں درد رہتا ہے، ان کے لیے بھی بہت اچھا ہے. یہ مسئلہ بھی ہے. آپ کو مسئلہ ہے آپ کے لیے بھی ہے، میرے لیے بھی، سب کے لیے، کیونکہ ہم بھی انرجی بالکل ہماری ڈاؤن ہو جاتی ہے. سب کے لیے یہ ہے. بہت اچھی سی میں مٹھائی بنانے والی ہوں، تو ہم اسٹارٹ کر دیتے ہیں مٹھائی کو. سب سے پہلے میرے پاس یہاں پر ہے یہ کھویا رکھا ہوا ہے، اور یہ سارے بیج بتا دوں، یہ میرے پاس تل ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور یہ میرے پاس کدو کے بیج ہے. واہ. کدو کے بیج ہے، اور یہ تربوز کے بیج ہے، اور یہ اکھروٹ ہے. اکھروٹ کے اندر سے بیج نکلتا ہے اکھروٹ کا، تو یہ اکھروٹ ہے میرے پاس. ان بیجوں سے میں بنانے والی ہوں ایک اچھی سی مٹھائی. کوئی چاہے تو بادام پستہ آپ ڈال سکتے ہیں جتنے، لیکن بیسکلی یہ ان چار مغز کہا جاتا ہے جو آپ کا دماغ تیز کرتا ہے. بچپن میں ہماری امی کھلایا کرتی تھی، تو ان چار مغز سے ہی میں بنانے والی ہوں ایک اچھی سی مٹھائی. بالکل صحیح، زبردست. اور یہ سردیوں میں بہت اچھی رہتی ہے. یہ مت سوچئے گا کہ وہ جو خواتین ہوتی ہیں جنہوں نے کوئی کام نہیں کرنا ہوتا کہ یار سب کچھ بڑا مارکیٹ سے ملنا، آپ گھر میں بنائیں. آپ کو یہ تو پتا ہونا چاہیے کہ آپ جو بنا رہے ہیں کیا کیا چیزیں آپ نے ایڈ کی ہوئی ہے. آپ کی مرضی، آپ اس پہ کدو کے بیج زیادہ ڈالیں، آپ کی مرضی آپ تربوز کے بیج زیادہ ڈالیں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے مرضی سے ڈالیں. اور اس سے کہ فرح پتا ہے اچھا تل کی کیا خصوصیت ہے حکیم صاحب؟ سفید تل جو ہے، جی سفید تل جو ہے یہ جسم میں، باڈی میں اور خاص طور پہ فیس پہ جو ہے وہ نرشمنٹ کرتا ہے. دوسری چیز ہے کہ یو ٹی آئی کے پرابلم کے لیے جو ہے وہ بہت بہترین چیز ہے. بالکل. بچوں کو جن کو جو اکثر رات بستر میں پیشاب کرتے ہیں، جی جی، ان کے لیے بلیک تل، کالا تل جو کہتے ہیں کہ تل ویٹنگ جو ہوتی ہے اس کی اچھا ہے. اس کے بعد کیلشیم کی بہت اچھی اس کے اندر ایک مقدار موجود ہے. یعنی جو خواتین کہتی ہیں انہیں دودھ نہیں پیا جاتا تو وہ تھوڑا سا آئے تل کا یہ والی مٹھائی بنا کے رکھیں. بہت زیادہ کیلشیم تل کے بارے میں کہا جاتا ہے، جن کو دودھ نہیں پیا جاتا وہ ون ٹیبل اسپون روزانہ آپ تل اگر کھا لیں تو آپ کو ایک گلاس دودھ کھا دودھ کے برابر. اب دیکھو بچوں کی کتنی ڈائٹری ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، خواتین کی کتنی ہوتی ہے، اور ہر ایک نہیں اتنا دودھ یا دہی لے سکتا. عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ تو اتنا رواج نہیں ہے، ورنہ پہلے تل کے لڈو بہت مشہور ہوا تھا. ہر بچہ جو چاہے وہ غریب ہو چاہے متوسط ہو یا بڑا ہو، تل کے لڈو بڑے لائک کرتے تھے. اور ریوڑی ہوتی ہے وہ بھی تل سے. دیکھیں نا اس وقت ہم جو بیٹھے ہیں سردی کی آمد آمد ہے، تو اس میں یہی چیزیں زیادہ چلتی ہیں. بالکل صحیح. سو یہ تل جو ہے یہ بھی آج حصہ ہے ہماری اس مٹھائی کا. اچھا تھوڑا سا کالے تل بھی ڈال سکتے ہیں اس میں؟ کالے تل بھی آپ ڈال سکتے ہیں، کالے تل بھی بالکل ڈالیں. کوانٹٹی تھوڑی سی کم کر دیں کالے تل کی آپ. ون ٹی اسپون ڈالے تو ون ٹیبل اسپون. اچھا تھوڑا سا میں نے اس کو میلٹ کر دیا، کھویا میں نے لیا ہوا تھا، تھوڑا سا اس کو میلٹ کر دینا ہے. اگر کھویا آپ کو اویلیبل، طریقہ آپ کو بتا دیتی ہوں جو جسے چادر کاٹیج چیز آپ کی بن جاتی ہے. ایک کلو آپ نے، ایک لیٹر یا ایک کلو دونوں زبانوں میں بولتے ہیں، دودھ لے لینا ہے. اس کو گرم کرنے کے بعد تھوڑا سا اس میں لیمن جوس یا سرکہ ڈال دیں تو وہ پھٹ جائے گا. اس کا پانی پھینک کر جو چھینا آپ کے پاس جمع ہو جاتے ہیں وہ آپ کا کاٹیج چیز یا پھر ہمارے پاس پھیکا کھویا تیار ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ میں نے تھوڑا سا میلٹ کر دیا، اس میں ون ٹیبل اسپون بھر کے وائٹ تل ڈال دیے. ٹھیک ہے. تقریباً کدو کے بیج ڈال دیے جتنا آپ کو ڈالنا ہے. اور یہ میرے پاس ہے تربوز کے بیج. ٹھیک ہے. اور میں نے یہاں پر اکھروٹ کے بیج نکال کے رکھے تھے، وہ میں اس کے اندر ایڈ کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے. اور شہد ڈالوں گی اس میں. ٹھیک ہے. اتنا زیادہ میٹھا بھی نہیں ہوگا، یہ شہد ہوگا. ٹھیک ہے. تھوڑا سا تقریباً ون ٹیبل اسپون شہد ڈالوں گی، اور اس کو پکا کے تھوڑی دیر پکائیں گے. بہت جلدی بن جاتا ہے یہ حلوہ. ٹھیک ہے. اس کو تھوڑی دیر پکا کے بس اس کو ڈش آؤٹ کر دیں گے، گارنش کریں گے، اور یہ ہمارا مزیدار سا ہیلدی حلوہ جو ہے، انرجیٹک حلوہ وہ تیار ہو گیا. بالکل. کوئی چاہے تو اس میں السی کے بیج بھی ایڈ کر لے. السی کے بیج بھی آپ میں نے رکھے ہوئے، السی کے بیج بالکل ایڈ کر سکتے ہیں. السی کے بیج
ये थोड़े से इसके अंदर डाल दें, वो आप ऐड करें तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है। बस ये हमारा हलवा तैयार है। अलसी का फायदा ये है कि सर से लेके पैर तक के अमराज के लिए ये बेहतरीन दवा है। और फरा ने जो सेलेक्ट किया हलवा और आखिर में आपके मशवरे से जो इसमें फ्लैक्स सीड्स डले हैं, तो असल में इस हलवे की कुव्वत जो है कद्दू के बीज भी हैं। कद्दू के बीज की खासा जो है वो ये है कि ये दिमाग को भी कुव्वत देगा और सबसे बड़ी बात कि ये विटामिन डी की डेफिशिएंसी को कम। अच्छा ठीक है, ठीक है। तो कद्दू के बीज है इसमें, इसमें वो तरबूज के बीज है, तरबूज के बीज है, खरबूजे के बीज है, सारे बीज इसके अंदर रखे हैं, डाला हुआ है मैंने इसमें। इसमें अलसी के वो है बीज है और इसमें अखरोट है, इसमें बादाम है। ठंडा करके खाएं या फिर इसे गरम खाएं, आपकी जो मर्जी, आपको जो अच्छा लगता है। फिक्र नहीं करें, मैं गरम भी खा लूंगी, गरम भी खा लेंगी, ठंडा भी खा लेंगी। और मैंने इसमें शहद शामिल किया हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल। आप इसको बस ठंडा होगा तब इसके पीसेस कर लेंगे, आप इसको खा लें। ठीक है, फर्क नहीं, मैं इसकी पीसेस कर लूंगी, आप खा लें। सही, तो ये जरूरी है ना बताना कि जायका कैसा है, ये तो बहुत जरूरी है। बहुत जबरदस्त, अच्छा है ना, बहुत अच्छा होता है। और सारे नट्स आपको मिल जाते हैं, ज्यादा मीठा है। हाँ, खोए की उसमें मिठास है। हाँ, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे आपको नट्स वाली बर्फी खा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही, और घर में बना होगा अगर, तो ये यकीन कीजिए आप इसमें अपनी मर्जी से और भी चीजें ऐड कर सकते हैं, इसको गार्निश कर सकते हैं, और सारी वो चीजें जो आप नहीं खा सकते आम दिनों में, आप इसको इस मिठाई की सूरत में आपको मिल जाएगी। मैं ऐसे भी खा लूं, ऐसे भी खा लेंगी तो मैं भी खा लूं, खा लेंगे आप छोड़े। और ये अलसी के बीजे ऊपर से आप इसको गार्निश कर दें अच्छे से, देखिए कितनी ज्यादा मिकदार में आपको जो चीज चाहिए। इसमें गाजर क्रश करके या कद्दूकस करके, गाजर का मौसम चूंकि इस वक्त मौजूद है और इसमें गाजर का हलवा भी अगर ऐड कर लिया जाए थोड़ा तो थोड़ा, आप ज्यादा नहीं, मतलब गाजर आप उसको वो कर लीजिए, असली घी में थोड़ा सा पका के उसको थोड़ा गला ले और इसी हलवे के अंदर थोड़ा थोड़ा सा डाल दीजिए, तो ये जबरदस्त चीज हो जाएगी। और इस मौसम के लिहाज से अच्छा, इस हलवे में ना मैंने घी शामिल किया है ना मैंने ऑयल शामिल किया, बस सेट करने के लिए हल्का सा 1 टीस्पून ताकि चिपके ना हमारे पैन पर, मैंने हल्का सा बस ऑयल डाला है, पकाने में कोई घी कोई ऑयल का इस्तेमाल नहीं। क्या बात है फरा आपकी, वाह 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 वाह, जबरदस्त। अच्छा जी चलिए फरा, आपकी इजाजत हो तो हम जरा बीजों से कुछ हुसन और खूबसूरती निकालेंगे। ये तो बहुत जरूरी चीजें हैं, ये तो जरूर होना चाहिए। बीजों से पहले मैं बताऊंगी बल्कि एक और खास चीज कि छिलके हम अक्सर फेंक देते हैं, ठीक है, और उसमें एक छिलका जो बिल्कुल ही बेकार समझा जाता है, और वो छिलका किसका है, केले का। केले का, केले का छिलका तो हम यूं करके दूसरे के सामने फेंकते हैं ताकि लोग ले। और अच्छा, केले के छिलका जैसे वासिफ भाई ने अक्सर बताया कि इसको बिल्कुल गला हुआ इस्तेमाल करना चाहिए, और इसको हम इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन ये डिप्रेशन का बेस्ट इलाज है। वाकई जी, अच्छा। सर दर्द का और डिप्रेशन का ये बेस्ट इलाज है, केला खाते हैं वो फुल ऑफ पोटेशियम होता है, लेकिन इस छिलके में जो है एक केमिकल होता है ट्रिप्टोफैन, ठीक है, उसकी मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, और वो क्या करता है कि हमारा जो हार्मोन्स है उसका जो कि मूड को एनहांस करता है उसको बढ़ा देता है, जिसकी वजह से हैप्पीनेस क्रिएट होती है और आपका मूड अच्छा हो जाता है, यानी सेरोटोनिन लेवल को ऊपर ले जाएगा। एग्जैक्टली exactly, सही है। क्या बात अच्छा, है? इसके तरीके दो होते हैं, इसकी जाहिर सी बात है हम इसको इस तरह से नहीं खा सकते, इसका हम कहवा भी बना के पी सकते हैं। कहवा बना दीजिए, मैं कहवा पी लूंगी। और नहीं तो इसको फ्राई करके खाया जाता है, या इसको आप बेक कर भी कर सकते हैं। अच्छा, कहवे के लिए कि आपने एक कप पानी लिया है, ठीक है, उसमें जो है आप जो छिलका है, मैं इसको इसी तरह से बताती हूँ जैसे हम घर में इस्तेमाल करते हैं, इस तरह से फ्राइंग पैन में रख के थोड़ा सा गर्म करना है, ठीक है, और जब दोनों तरफ से गर्म हो जाए तो हल्का सा नमक डाल के इसको खा लेना है। सर, हाँ बिल्कुल, चबा के खाना है, सर का दर्द फौरन खत्म हो जाता है। सीरियसली? और अगर जो डिप्रेशन, यानी ये वो वाला दर्द जो अक्सर अचानक हो जाता है, और वो होता है कि आपका मूड खराब है, आपको कोई टेंशन है या गर्मी है सर्दी, मतलब मौसम चेंज हो रहा है, तब अक्सर सर में दर्द हो जाता है या नींद पूरी नहीं हुई, ये उनके लिए होता है, ठीक है। अच्छा, दूसरा ये कि अगर डिप्रेशन है और बहुत, जैसे आपने देखा होगा लोग बड़ा परेशान रहते हैं, उनका मूड बड़ा ख़राब रहता है, हर वक्त उदासी, अंधेरा और इस तरह की कैफियत होती है, उनको जो है आपने केले के छिलके की चाय बना के पिला, बताए बगैर भी पिला सकते हैं, बिल्कुल, इस पे कोई मियां क्या है, मूड सड़ा रहता है तो आप उसको बताए चाय बनाए पिला दे। वैसे आज के शो देखने के बाद सारी खवातीन केले की चाय पिलाएंगी, खवातीन को भी जरूरत है, बल्कि शाम के बाद ये चाय पीनी चाहिए, सबको पीनी चाहिए, बिल्कुल। अच्छा, एक कप पानी लेंगे, इसमें हमने केले का छिलका
पिसेगा, जरा सी दालचीनी डालेंगे, ठीक है, बहुत जरा सा टुकड़ा, इसको अच्छी तरह से पकाएंगे, जब तीन से चार जोश आ जाएंगे तो इसको बस छानना है। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा शहद मिला के इसको मीठा कर सकते हैं, वरना बस सिर्फ आपने सुबह शाम अगर दो दफ़ा पिला रहे तो बहुत अच्छा, नहीं तो एक कप भी बहुत है, ठीक है। तो फौरी मतलब इसको पीने से जो है डिप्रेशन जो है आपका कम होना शुरू हो जाता है, डिप्रेशन खत्म हो जाता है और मूड बहुत अच्छा हो जाता है। वाकई में यार जो है वो इतनी महंगी चीजें मिलती हैं और दूसरे उनके इतने साइड इफेक्ट्स होते हैं और हम लोग वो खा के नींद में भी बाज़ुकात अक्सर नहीं, इससे एक जाहिर सी बात है जो इसके अंदर जो केमिकल्स हैं, एंटीऑक्सीडेंट है, उसकी वजह से एक नेचुरल सोर्स है इसके अंदर, छिलका जो है उसकी नेचुरल सोर्स है। तो अगर आप ये इस्तेमाल करते हैं तो आपको किसी भी टैबलेट की या किसी और मेडिसिन की जरूरत नहीं है। बिल्कुल सही, क्या बात है। सो ये कावा बन गया? हाँ, बस ये थोड़ा सा जोश आ जाए ताकि इसका बिल्कुल सही, तो इसको जो है हम पी लेंगे, यानी आपको पिला देंगे, इसको उबाला, उबाल के ढक दिया। बिल्कुल बिल्कुल, दो कप बनाना। मैं अभी डिप्रेशन हो रहा है? नहीं नहीं, सरदर्द हो रहा है। सरदर्द हो रहा है, आई मीन डिप्रेशन की मरीज ना, इसलिए पी रहे हैं कि सरदर्द ना हो। हाँ, इसलिए पिया जा सकता है कि सरदर्द ना। इन्होंने नाश्ते में बड़े अच्छे छोले खाए हैं। हाँ, अच्छा नहीं, मुझे ये बताएं कि इसके कोई ब्यूटी बेनिफिट भी है कि इसको पीने खूबसूरत भी हो जाए? देखिए, इसको पीने से तो जो बीमारी है वो दूर हो रही है, लेकिन इसको लगाने से खूबसूरती होती है। अगर दांतों पे इसका मसाज लाइक मंजन की तरह करते हो, दांत सफेद होते हैं, मतलब ऐसे ही उठा के मंजन, ऐसे ही कुछ भी ना करें, और चाहें तो इसमें थोड़ा सा आप दालचीनी का पाउडर डाल लें, तो खाली ऐसे भी करेंगे तो दांत जो है उसकी पिलाहट खत्म हो जाती है। अच्छा, उसके अलावा जो है अगर इसके ऊपर थोड़ा सा उसको मैश करके थोड़ा सा इसके अंदर बलाई फ्रेश क्रीम जो होती है, बलाई या दही मिला लें और उसको लगा लें फेस के ऊपर, जैसे कि मौसम चेंज हो रहा है, ड्राइनेस आ रही है, तो फेस की जो रिंकल्स होती है उसको खत्म कर देता है। अच्छा, यानी छिलका लिया हमने, उसमें थोड़ी सी मलाई डाली, उनको अच्छे पेस्ट बना ली, क्रीम बन जाएगी और ये तकरीबन आपके एक हफ्ते तक क्रीम आपके फ्रिज में रह सकती है। आप इसको एज अ नाइट क्रीम जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। और यही केले का छिलका, इसका आपने बिल्कुल अच्छे पेस्ट बनाना है और इसके साथ पपीते के छिलके मिला लेने। अच्छा, और इन दोनों को एज अ कंडीशनर आपने बालों में लगाना है। सही, मतलब इन दोनों का पेस्ट बना के लगा लिए, आधे घंटे के बाद पानी में मिक्स करके लगाया, पेस्ट बन जाता है, इसके फ्रेश है तो पेस्ट बहुत आराम से बन जाता है। चाहे तो आप थोड़ा सा सिरका मिला लें, ठीक है, और इसको अपने बालों में लगाया और आधे घंटे के बाद शैम्पू कर लिया, ठीक है। ये वो कंडीशनर है जो शैम्पू से पहले इस्तेमाल होगा और आपके बाल जो बिल्कुल स्ट्रेट, सॉफ्ट और सिल्की हो जाएंगे। और जो सर्दियों में या इस मौसम में जो बाल बिल्कुल बिखरे हैं या फटे फटे अजीब से हो जाते हैं, खुश्क हो जाते हैं, वो इसकी वजह से नहीं होंगे। वाह, जबरदस्त। चलें जी, हमने आपको और भी बहुत सारे चीज़ों के बारे में बताना है, इसलिए कि हमारे पास पान का पत्ता भी है, हमारे पास प्याज के छिलके भी हैं, और पता है आपको सर के आपके बालों की ग्रोथ से लेकर आपकी ग्लोइंग स्किन तक की टिप्स इन्हीं तमाम छिलकों से आप समझते हैं, आदब जान सकेंगे। लेकिन पहले ब्रेक। आज हम आपको बता रहे हैं कि पत्ते, छिलके और बीज अब कुछ भी नहीं बेकार, इसलिए कि ये सब चीजें आपके आने लगी हैं काम। और अब हकीम अब्दुल बासित साहब जो हैं वो हमें बताएंगे कि ये आड़ू क्यों छील रहे हैं आप। मुझे ये बताना है कि जो छिलके हैं, अब हम एक ऐसा सिरका बनाना बता रहे हैं कि जो कि देसी सिरका होता है जो बाजार में अवेलेबल। अच्छा, तो वो बताएंगे कि जैसे मिसाल के तौर पे चुकंदर आपने इस्तेमाल करना है, आपने चुकंदर के जो है छिलके लेने, ठीक है, इसे फेंकना नहीं है। और जिस तरीके से अभी मैंने इसमें अमरूद के छिलके भी डाल दिए, अमरूद के पत्ते भी मैंने डाल दिए, अब इसी तरीके इसमें चुकंदर के छिलके भी डाल दिए, और उसके बाद में इसमें आड़ू के छिलके डालूंगा, ठीक है। जो भी आपके पास फल घर पे हैं, जैसे मिसाल के तौर पे अभी केला आपने देखा, तो केले के छिलके ये रखे हुए, हमने केले के छिलके भी इसमें डाल दिए। अच्छा, ठीक है, मतलब फ्रूट खाएं और छिलके ना फेंकें, छिलके ना फेंकें। देखिए इतनी जबरदस्त तरकीब बता रहा हूँ कि आप फरह को दुआएं देंगे, मुझे तो नहीं, नहीं आपको भी दुआएं देंगे, आपको पहले देंगे फिर मुझे देंगे। इसमें ये है कि थोड़ा सा पुदीना मैं ऐड करूंगा, ठीक है, क्योंकि वो सिरके का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। ओके, ये इसमें हमने थोड़ा सा पुदीना भी डाल दिया, ठीक है। और उसके बाद जो भी आपके घर में फ्रूट्स होते हैं, सरदा, गर्मा, आम, तो ये मैंने कहा कि मटका होना चाहिए लेकिन वो रास्ते में आते टूट गया, तो ये इसमें इस तरीके से मटका होना चाहिए, ठीक है। मटके में डाल, मटके में ये तमाम चीजें डालने के बाद एक लीटर इसमें जो है, आपने जैसे ये चीजें कम से कम एक किलो के करीब होनी चाहिए, ठीक है, उसमें एक लीटर गन्ने का रस डालेंगे और उसके बाद ऊपर से इसका मुंह बांध देंगे और इसे धूप में रख देंगे। हाँ, एक चीज में भूल गए, सामने नजर आ गई मुझे कि इसमें आपने राई डालनी है, ठीक है। ये राई भी दाने, हमारा प्रोग्राम भी चूंकि बीज और दानों का है तो इसमें आपने राई जो है वो थोड़ी सी डाल देनी है, और उसके बाद रस जो है इसमें डाल के इसको ऊपर कपड़ा बांध दीजिए,
तीन हफ्ते के अंदर दुनिया का बेहतरीन सिरका तैयार हो गया। मतलब तीन हफ्ते के बाद हम सिंपली कपड़ा खोलें, कपड़ा खोलेंगे, बस इसमें ये करना है कि एक दिन बाद दो दिन बाद उसको मटके को थोड़ा सा हिला दें, हिला देना, तो ये आपका। अच्छा, बहुत स्मेल आती है उसमें से, आती है। देखें, सिरका बेसिकली जो है वो सड़ान के बाद ही बनता है, ठीक है, जो बदबू आती है इसके माने सिरका अच्छा बनेगा। अब उसके बाद जब आप उसको छानेंगे और छानने के बाद जो पानी आपको हासिल होगा वो असल में देसी सिरका है, और वही सिरका जो है सुन्नत के लिहाज से वो असल सिरका है। जो आप लोग बाजार में जो सिरका लेते हो वो सिरका बुनियादी तौर पर जो है तेजाब से बनता है, एसिड्स का होता है। तो ये मैंने आज आपको एक बेहतरीन सिरका बनाने की तरकीब, और कुछ भी नहीं डाला उसमें, छिलके डाले, सारे छिलके ड्राई डाली है, छिलके डाले हैं, जो जो छिलके आपके पास मैसर है आप सभी इसमें डाल दें। अगर कोई फ्रूट भी डालना चाहे तो आपकी अपनी मर्जी है। फ्रूट अगर जैसे कोई गल गया, मिसाल के तौर पे आम है, कोई ऐसे फ्रूट जो हम लोग फेंक देते हैं ना, सेब है घर पे, ऊपर फंगल सा आपको लगता है, उसको जरा सा काटिए और इसके अंदर डाल दीजिए, तमाम सिरका खाना छोड़ देंगे। जिस तरह की सिरका ऐसे ही होता है, सिरका जो है फर्मेंटेशन के बाद ही तो बनता है, ठीक है, ठीक है, मतलब वो जो चीजें उसको फर्मेंटाइज करते हैं तभी जो सिरका बनता है, जो उसको मट्टी में दबाते हैं, तीन हफ्ते छोड़ते हैं, चार हफ्ते छोड़ते हैं, तो उसके बाद जो चीज तैयार होती है वो सिरका होता है। बिल्कुल, हम जो अब यूज कर रहे होते हैं वो एसिटिक एसिड के साथ कर रहे हैं, वो नुकसानदेह। अगर आप ये वाला सिरका यूज करते हैं तो सुबह जो है एक ग्लास पानी में एक चमचा डाल के पिए और वजन को कम कर दें, वजन खुद ब खुद कम होना शुरू हो जाएगा। पूरा दिन कुछ भी खाएं, कुछ भी करें। ये जो एप्पल साइडर है, एप्पल साइडर की मैं तफसील में नहीं जाता, लेकिन एप्पल साइडर सिरका, अच्छा, वो सब जो है आर्टिफिशियली सब चीजें बनती, ये वो सिरका है कि अब हम फायदे पे अभी नहीं आए हूँ मेरा, अभी तो हम उसको बनाने की तरकीब बता रहे हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है पेट के कीड़ों को मारता है, इसका बड़ा फायदा ये है कि ये ऑबेसिटी को कंट्रोल करता है, इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि जो खवातीन का सवा महीना होता है अब, तो उस दौरान में इसको पीने से पेट अंदर होता है, अंदर की जरासीम बाहर आते हैं, ये इसका फायदा। और इसी तरीके से अगर आपके सर पे डैंड्रफ हो, आपके सर में जख्म हो, तो हब्बुल रिशाद एक जड़ी बूटी हो उसके साथ सिरके को अच्छी तरह मरहम सा बना के सर पे लगाएं, दो दिन में डैंड्रफ खत्म हो जाती है। वाकई इसी तरीके से जो चीज़ है वो ये है कि सिरका जो है आप अपने घर पे रखिए, इसके बारे में हदीस भी है, पैरल इसको सबसे अच्छी चीज़ जो है वो ये है कि आप इसका इस्तेमाल जो है घर में लाजमी रखें, और अगर आपके कहीं पे इन्फेक्शन हो जाता है, खत्म हो जाती है, तो उस उधर सिरका सिर्फ लगा दीजिए तो थोड़ी देर में वो भी सही हो जाती है। बिल्कुल सही। अब मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ, मेथी आपने सुना होगा कि मेथी के, चूंकि हमारा मौजू में बीज भी है और पत्ते भी हैं, तो पत्ते में हमने ये किया कि मेथी की भाजी मैंने ली, मेथी की भाजी ये रखी हुई है, और इसके बाद हमने मेथी की भाजी इस तरीके से होती है, गड्डी जिसे कहते हैं, वो ले लिया आपने, ताज़ा फ्रेश, ठीक है। और मैं एक ऐसी दवा बताने के लिए जा रहा हूँ कि जो ताकत का ख़जाना है, जो आम मरीज़ जो बीमारियों से उठते हैं उनके लिए बहुत उम्दा चीज़ है, और इसका सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि जो घुटनों में दर्द, जिस्म में दर्द, ओवर एज लोग जो होते हैं लोग, तो वो इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका तरीका ये है कि सबसे पहले आपने इसमें ये जो है इसका मैंने पानी निकाल लिया, इसका ये मैंने पानी, ठीक है, कलर है, वाह वाह वाह, ठीक है, ये मेथी का पानी अभी हमने निकाला है उसको, अच्छा है। इसके बाद दूसरी चीज इसमें जो डलेगी वो डलेगी जैतून का तेल, ठीक है, जैतून का तेल हमने तकरीबन इसमें चार टेबल स्पून के करीब मैंने निकाल के रखा हुआ था, ये मेरा। और इसके बाद आखिर में जो चीज डलेगी वो, सॉरी हमारा किचन थोड़ा डिस्टर्ब है यार, हमने लाइन मुझे पकड़ा है, इसमें आप शहद डालने वाले हैं। अब जो है इसमें तीसरी चीज आएगी शहद, यानी कि इसमें पत्ते का इस्तेमाल भी हो गया, जैतून का भी इस्तेमाल हो गया, और आखिर में इसमें हमने शहद ऐड किया। अब इसे पीने के लिए तो नहीं कहेंगे ना आप? नहीं, मैं पी लेता हूँ। तो अब हमें करना ये है कि ये आपका ऐसा ड्रिंक हो गया कि जो आपकी बीमारी के बाद की कमजोरी, नकाहत को दूर करता है, आपके पट्टों की कमजोरी के लिए, सबसे बढ़कर ये कि घुटनों के दर्द के लिए ये बेहतरीन दवा है, पुरानी कॉन्स्टिपेशन के लिए ये बेहतरीन दवा है। और वो लोग जो ये चाहते हैं कि मेरा रंग साफ हो, ख़वातीन खासतौर पे, बच्चियां खासतौर पे,
तो दोबारा सुन लीजिए, मेथी के पत्तों का पानी, जैतून का तेल और शहद को तीनों को यकजा करके इस तरीके से आप ले लीजिए और रोज़ाना सुबह इतना ही जितना मैंने कहा एक गिलास पीजिए 11 दिन तक, और 11 दिन के बाद आप इतने स्मार्ट हो जाएंगे कि फरा से और मुझसे बात नहीं करें। वाह वाह, क्या बात है भाई, क्या बात है। अच्छा, मेथी के और भी कुछ फवायद हैं? बहुत जी मेरा हिल, पहले आप बताइए फिर हम हकीम साहब के पास। मेथी जैसे अभी बासित भाई ने कहा कि दर्दों के लिए, ख्वातीन के लिए बहुत अच्छा है, बॉडी के टॉक्सिन्स निकालने के लिए बहुत अच्छा है। जैसे मौसम चेंज होता है, आपने सुबह के वक्त नहार मुंह रोज़ाना मेथी का दाने का कहवा पीना है। मेथी दाने का कहवा, हाँ, इससे जो आपकी पूरी बॉडी के जो टॉक्सिन्स होते हैं वो आपके निकल जाते हैं। यानी मेथी के जो बीज हैं, मेथी के जो बीज हैं उसका आपने सुबह के वक्त एक कहवा बना के पीना है, और अगर आप ये 2 महीने भी पी लेते तो पूरा साल आपकी बॉडी टॉक्सिन फ्री हो जाती है। कुछ लोग उसका पाउडर भी बना के रखते हैं, दाना ज्यादा बेहतर है पाउडर के मुकाबले। ये पाउडर है हमारे पास, ठीक है। और उसके अलावा जो है, अगर ये मेथी दाना रात को 1 चाय का चमचा मेथी जो उसके बीज है ये 1 गिलास पानी में भिगो दीजिए, सुबह ये पानी पीला भिगो के शाम को ये पानी पी लें, तो इंसुलिन लेवल जो होता है वो बैलेंस रहता है। डायबिटिक जो पेशेंट्स होते हैं अगर वो इस्तेमाल करते हैं तो उनका लेवल बिल्कुल बैलेंस रहता है। वाह क्या बात है, यानी जो लोग शुगर के मरीज हैं वो मेथी दाने का इस्तेमाल करेंगे पानी में भिगो के करें तो अप एंड डाउन जो हो रहा होता है वो नहीं होता है, ठीक है, जबरदस्त। इसी तरीके से मेथी का जो पाउडर है मैंने इसमें डाला है, जैसे उम्मे रहील कह रही है मजीद मैं ऐड करूं कि सर के बालों से लेकर पैर के नाखून तक के बीमारियों के लिए ये वाटर है। अच्छा, तो ये इस अंदाज से कि इसमें आपके चेहरे के लिए बहुत उम्दा चीज़ें, आपके कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत उम्दा चीज़ें, इसी तरीके से आपके फेफड़ों के लिए बहुत उम्दा चीज़ें, एंटी कैंसर है ये पानी, तो ये रोज़ाना आपको पीना है। इसमें सिंपली हमने जो है फ्लैक्स सीड्स, बाहर के ममालिक के लोग हैं वो भी सुन लेंगे, इसको हम फ्लैक्स सीड्स कहते हैं और इस वक्त दुनिया में इसका चर्चा है, इसके कैप्सूल्स इतने महंगे मिलते हैं और हम अपने पाकिस्तान का तस्करा कर रहे हैं, मेथरों का, मेथी दाने का कि फ्लैक्स सीड्स का? नहीं नहीं, फ्लैक्स सीड्स का, ओके ठीक है, फ्लैक्स सीड्स। तो इसमें आपने ये कि इस तरीके से पानी डाल दिया, पूरी रात ओवर द नाइट जो ये रखा रहे, ठीक है, और सुबह बस इसको छान के और थोड़ा सा हिला के आपने पी लेना है, तो ये आप देखेंगे कि ये फ्लैक्स सीड्स का ये बड़ा कमाल होता है, ठीक है। दानों के अंदर अब आ जाइए गंदम में, ठीक है, कि गंदम ऐसी चीज है जिसे कौन नहीं जानता। इसके लिए मैं एक ऐसा आपको रेसिपी बता रहा हूँ, सिर्फ 2 चीजें और जो 30,000 और 35,000 का ऑयल बाजार करके बेचे। इसका काम क्या है? इसका काम ये है कि इसको जो ऑयल में बना रहा हूँ इसे आपने चेहरे पे लगाना है, पुराने से पुरानी झुरियाँ, एंटी एजिंग ये ऑयल होगा, और इसे आप चेहरे पर दाने हो, अनवांटेड हेयर्स का मसला जो भी हो, बस सिंपल आपने करना ये है कि जैतून का तेल लेना है, ठीक है, ये जैतून का तेल है और जैतून का इसमें डालना है, और उसके बाद थोड़ा सा इसमें इसी तरीके से कड़वे बादाम का तेल जो हमारे पास इधर यह रखा हुआ है, कड़वे बादाम का तेल, जो बादाम के 2 किस्में होती हैं, कड़वे बादाम का तेल, जैतून का तेल 1 टेबल स्पून, कड़वे बादाम का तेल 4 टेबल स्पून, ये रेशियो होगा, और उसके बाद इसको चूल्हे पे रखेंगे हम, और चूल्हे पे रखने के बाद तकरीबन 50 ग्राम गंदम के दाने, ठीक है, इसको देंगे और डालने के बाद ये पकना शुरू हो जाएगा, और पकने के बाद फिर जब आप देखेंगे दाने थोड़े से ब्राउन से ब्लैक किश की तरफ आ रहे हैं तो आप इसको छान के शीशे की बॉटल में महफूज रखेंगे। ये आपके झुर्रियों का, मैंने कहा कि फेस का मसला, यहाँ तक कि जिन लोगों को गुदूद जो पूरे जिस्म में इधर इस तरीके से गुदूद से निकल जाते हैं, ठीक है, और इधर का जाता है डबल ट्यून स्किन हो जाती है, इन सब के लिए ये फायदेमंद। अच्छा, मुझे याद है कि गांव में लोग, खवातीन जो है वो देसी घी में गंदम को जला के उस घी को भी लगाया करती थी सर में, वो तेल बाल बहुत लंबे होते हैं, अच्छे होते हैं। वो पता है क्या होता है? वो ये होता है कि गंदम को जो है वो हल्का सा भून के 2 पत्थरों के बीच में, पहले चूंकि चक्की होती थी ना तो घरों में वो चक्की होती थी, ठीक है, तो वो इस अंदाज से जो है इसका तेल निकाला जाता था पहले। अब तो गंदम का ऑयल का मैं प्रिस्क्रिप्शन में भी लिखता हूँ, तो गंदम का ऑयल बना बनाया, अगर आप बाजार से ये बोल रहे कि कड़वे तेल, बादाम का कड़वा तेल दे दीजिए और गंदम का तेल दे दीजिए, तो ये ऑलरेडी प्लांट्स वाले जो होते हैं जो बनाते हैं वो आप दोनों मिला के इस तरह भी कर सकते हैं, ठीक है, बना बना भी ले सकते हैं, घर में बना सकते हैं। वीट जर्म, फायदे क्या है? वीट जर्म ऑयल जो कहलाता है वो इसी का होता है, तुख्मे गंदम कहलाता है वीट जर्म ऑयल, ठीक है, और ये प्योर विटामिन ई ऑयल होता है, ठीक है, और वही रिंकल्स के लिए होता है और बालों के लिए होता है, स्किन के लिए होता है। इसके अलावा जैसे कहा कि जैसे आपने कहा कि तेल में
करना, दर्दों के लिए, सॉइलिंग के लिए इसकी पुलटस बना के लगाई जाती है, मतलब तो उससे क्या होता है कि सॉइलिंग भी खत्म होती है, जो दर्द होता है उसका तरीका ये होता है कि जैसे आपने मोटी मोटी गंदम लेके उसको मतलब गूंद लिया और एक तरफ से पकाते हैं, एक तरफ उसके ऊपर तेल लगा देते हैं और जहाँ या दर्द है तो वहाँ पे बांध देते हैं, यानी आटा गंदम मोटा मोटा गदरा सा जो होता है आटा बना के इसका और इसको गूंद ले, गूंद के एक साइड से पकाते हैं, एक साइड से छोड़ देते हैं, ठीक है, एक साइड से आटा कच्चा होता है, हाँ बिल्कुल ठीक है, उस पर आपने सरसों का तेल लगाया और उसको दर्दों की जगह पे या सॉइलिंग जहाँ पे होती है वहाँ पे उसको बांध के पट्टी बांध दिया करते थे, मतलब पहले जमाने में जो दर्द और सॉइलिंग के लिए ये किया करते थे। लेकिन जो बेस्ट इसकी फायदियत वो होती है, वो होती है वीट जर्म ऑयल जो इसका मिलता है, इनफर्टिलिटी के लिए बेस्ट है, जिनके औलाद का मसला वीट जर्म ऑयल या गंदम जिसे कहते हैं पूरा जो चक्की वाला आटा होता है प्योर गंदम, उसमें से कुछ निकला हुआ ना वो इस्तेमाल करना चाहिए, वो खाने में इस्तेमाल करना चाहिए जी, और वो फर्टाइल ज़्यादा करते हैं लोगों को जिनके मसला है, तो अगर वो प्योर गंदम इस्तेमाल करना शुरू कर दें, मतलब सालिम जैसे घर में पिसवा के रख ले उसको इस्तेमाल करें, और ये नहीं जैसे उसमें सूजी निकाल लेते हैं, मैदा निकाल लेते हैं, ऐसे ना करें, ठीक है, तो वो लोगों को जैसे मेल और फीमेल दोनों को फर्टाइल करती है, ठीक, तो उससे मतलब इनफर्टिलिटी जो है वो क्योर हो जाती है। बिल्कुल सही, जबरदस्त जी। तो लेंगे यहाँ पे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हो रही है फिर आपसे मुलाकात। आज हमने फराह के बीजों के बनाए हुए जबरदस्त से हलवे से नाश्ता किया है और क्या एनर्जी है और क्या जायका है उसका, सब में एनर्जी आ गई है, सब में एनर्जी आ गई, क्योंकि आज हम आपको बता रहे हैं बीजों, छिलकों और उसके साथ साथ पत्तों की अफादियत और उनसे कैसे आप अपनी खूबसूरती, कैसे आप अपने सेहत में और उसके साथ साथ अपने बजट में रहते हुए अपने इन तमाम मसाइल को हल कर सकते हैं, उनका इलाज कर सकते हैं। हकीम अब्दुल बासित में राहील हैं, फराह हैं और हम आपके साथ ये सारी बातें शेयर कर रहे हैं। जनाब कुछ सीड थेरेपी का जिक्र हो रहा था अभी, मैं सुन रही थी कोई हार्मोन इंबैलेंस के लिए, एक्चुअली आपने देखा होगा कि बड़ा कॉमन इशू है अनवांटेड हेयर्स का या हार्मोन जो है ना इंबैलेंस है जिसकी वजह से बच्चियों को खवातीन को बहुत प्रॉब्लम आ रही है, बिल्कुल, और बेताशा उसकी मेडिकेशन हो रही होती, एक दवा खाते हैं तो चार बीमारियां और लग जाती हैं, ये मसला चलता ही रहता है, और पॉलीसिस्टिक ओवरी तो इतनी बच्चियों में भी ये सारा इशू आ गया है, और बेतहाश वजन बढ़ रहा होता है उससे उससे बाल गैर जरूरी निकल रहे होते हैं, हर जो है वो भी हार्मोन्स की वजह से, ये सारे हार्मोन्स हैं आपके ग्लैंड्स हैं, जब एक चीज सिस्टम मतलब आउट होता है तो पूरा सिस्टम आपका खराब हो जाता है। ख्वातीन में जितने भी हार्मोन्स हैं, केमिकल्स हैं, उनका बैलेंस रहना बहुत जरूरी है, ठीक है, हर चीज के लिए। अब उसके लिए मेडिकेशन क्या करें क्या ना करें, तो सीड थेरेपी इसका बेस्ट इलाज है, ठीक है। अच्छा, उसका तरीका क्या है कि हमें चार तरह के बीज चाहिए, ये है सूरजमुखी के बीज, अलसी, तिल और चार मगज़ ले लें या कद्दू के बीज ले लें, चार मगज़ तो तमाम बीज मिले हुए होते हैं। अच्छा, तरीका क्या है कि जब साइकिल ख़त्म होता है उसके बाद आपने ये दो बीज लेने, अलसी के और सफ़ेद तिल, ठीक है, उसके बाद आपने शुरू क्या करना है कि इसके दोनों का एक चाय का चमचा, एक चाय का चमचा ये और एक ये, यानी अलसी के एक चाय का चमचा, अलसी के फ्लेक्स कहते हैं, हाँ फ्लेक्सी, अलसी ठीक है, ये सफ़ेद तिल ठीक है, ये एक एक चाय का चमचा आपने खाना है 2 वीक्स तक, अलग अलग से मतलब दोनों आपने मिला के खा लिए, साइकिल आपका जो खत्म हुआ है उसके बाद आपने स्टार्ट कर दिया 1 वीक और 2 वीक 15 डेज 15 इन दोनों को हम मजन मिला के रख लें, खाना है रोजाना सुबह एक बड़ा खाने दिन में कभी भी खाना है, किसी जूस में डाल लें, स्मूदी में डाल लें, खाने में डाल लें या वैसे डिश में डाल लें, ठीक है, बस ये खाना है आपने 1 टीस्पून इसकी डोज है ईच की, ठीक है ठीक है। 15 डेज अब हो जाएंगे, 3rd वीक स्टार्ट होगा, तो आपने ये चार मगज ले लें और ये सूरजमुखी के बीज, ये कितने कितने, ये भी 1 टीस्पून खा से 2 वीक्स ये खाना है आपने, ये 1 वीक खाना है आपने, बिल्कुल बिल्कुल सही। अब क्या बनने वाला, पान का पत्ता, ओहो ग्लोरी वो ग्लोरी तो नहीं बना रहे, लेकिन पान के पत्ते की अफादियत बहुत ज्यादा है, बेटल लीफ कहलाता है, जख्मों को सुखाने के लिए, कीड़ों को मारने के लिए, तमाम चीजों के लिए, लेकिन आज हम चीज बनाएंगे वो छोटे बनाएंगे। अच्छा, पान के पत्ते से, पान के पत्ते से, जैसे सीना जकड़ जाता है बलगम में, अभी जैसे मौसम चेंज हुआ, मौसम चेंज हुआ तो एकदम से सीना जकड़ता है, ठंड हो जाती है, और जो छोटे से बच्चे जो कि जैसे उस पर मदर फीड पे होते हैं तो उनके लिए बड़ा मसला हो जाता है, क्या दवा दी जाए, तो ये बड़ा सदियों पुराना नुस्खा है, घरों में इस्तेमाल होता है। इसमें एक चमचा लेंगे, इसको बनाते ऐसे, और दूध लेंगे, दूध कोई सा भी हो, बकरी का, भैंस का, बकरी का है, भैंस का, जो भी मिल जाए वो इजी। इसको दूध को आपने इस तरह से लिया और जरा सा पत्ता आपने इस तरह से क्रश करके इसमें डाल दिया, ठीक है, पान का पत्ता, पान का पत्ता तोड़ के मोटा मोटा, इसको थोड़ी देर आंच पे रखेंगे तो ये पकना शुरू हो जाएगा। अच्छा, और दूध फट जाएगा। आओ, इसका पानी आपने अलग करना है, इसको छानना है कपड़े से, और ये पानी चंद कतरे बच्चे को पिलाने दिन में 2 बार, सही, सारा बलगम कफ जो है वो निकल जाता है, उसकी जो खरखराहट होती है और सीने की जकड़न होती है वो खत्म हो जाती है, सही, बस ये पिलाया जाता है। सर्दियों में अगर ये वैसे भी देते हैं छोटे बच्चों को, नवमौलूद को, तो ये इसका मसला हल हो जाता है जो सीने की जकड़न का है, बिल्कुल सही। यानी लेकिन जो बच्चे मदर फीड पे हों उनके लिए जो मदर फीड होता है वो डाला जाता है। अच्छा जी, सही, ठीक है, वाह भाई वाह।
जबरदस्त सी चीज हमें पता चल रही है, जो भी दूध बच्चा पी रहा है उसी को आपने डालना है और इस तरह पान के पत्ते के साथ उसको हल्की आंच पे पकाना है, थोड़ी देर में दूध फट जाएगा और इसको छान लेना है। बिल्कुल ठीक। सो ये हमने इसको इस तरह से पकाना है, बस इसका पानी छानेंगे, ये फ्रेश बनाएंगे रोजाना का और हार्डली 2 डेज लगते हैं बच्चे के सीने की जो जकड़न है वो साफ हो जाती है, यानी एक दो कतरे पानी के दूध की फुटियां बिल्कुल हटा देंगे, छान लेंगे, कपड़े से छानेंगे ताकि कोई उसमें चीज ना आए और सिर्फ जो उसका पानी होता है वो बच्चे को पिलाना, बच्चे को पिलाना। जबरदस्त, ठीक है। सो ये छोटे सिर्फ आपका हुस्न और खूबसूरती नहीं, आपके घर का एक बहुत बड़ा मसला जिसम का, और बाकी बच्चे छोटे बच्चों को सर्दी बहुत जल्दी लगती है, सीना का हमें जकड़ जाता है, बिल्कुल उनके लिए बहुत अच्छा होता है, वो भी पता चल गया। अच्छा अब और क्या होने वाला है उमरा? अच्छा बहुत सारी चीजें हमारे पास, बड़ा मसला है कॉमन वो है बीपी का और हाई कोलेस्ट्रॉल का, कि हाई बीपी है कोलेस्ट्रॉल है उसके लिए भी बहुत सारी दवाएं इस्तेमाल की जा रही होती हैं और उसका बड़ा आसान सा इलाज है, 2 से 3 चीज़ें, एक तो हम उसमें इस्तेमाल करते हैं तरबूज के बीज, ठीक है, और वो इस्तेमाल करते हैं और हरा धनिया भी इस्तेमाल करेंगे उसमें और जो धनिया का बीज है वो भी इस्तेमाल करेंगे और तरबूज के बीज, ठीक है, तो उसको भी हम बना लेते हैं, ठीक है, एक छोटी प्याली एक ग्लास देते हैं, यानी हमने तरबूज के बीज लिए जो कि हमें अक्सर बाजार में आराम से अवेलेबल होते हैं, धनिया खुश धनिया जो कि खुद इटसेल्फ एक बीज है, इसका सही तरीका ये होता है कि हमने पानी लिया, पानी तकरीबन 1 लीटर पानी ले लेंगे, ठीक है, नहीं सही है 1 लीटर पानी में जो है इस वक्त मेरे पास छिले हुए, लेकिन जो घर में जैसे बच्चे भी होते हैं छिलके के साथ उसमें भी कोई मसला नहीं, इसको आपने क्रश करना है, ठीक है, 1 लीटर पानी में तकरीबन 2 से 3 खाने के चम्मच ये बीज डाल देंगे, ठीक है, और इसको पकाएंगे इतनी देर पकाएंगे कि ये पानी जो है रिड्यूस होकर हाफ रह जाए, ठीक है, और इसमें 1 चम्मच डालेंगे धनिए के बीज, ठीक है, इन दोनों को मिला के पकाना है, जब पानी हाफ हो जाएगा तो इस पानी को छान लेना है, सही, ये पानी सुबह दोपहर शाम 1/4 कप पिलाना है जिसको बीपी का प्रॉब्लम है, बिल्कुल हाई बीपी है या कोलेस्ट्रॉल का इशू है, दोनों सूरतों में ये देंगे, ठीक है, दिन में 3 दफा है और ये जो पानी है तकरीबन 3 दिन चल जाएगा, सही, 3 दिन के बाद दूसरा नया पानी बना, या अगर रोजाना भी बना लिया जाए, हालांकि वो अच्छी क्वांटिटी है तो कोई मसला नहीं, इसको आपने पका के रख लिया लाइक एज अ मेडिसिन और इसको आपने देना शुरू कर दिया दिन में 3 बार, ठंडा बिल्कुल सादा फ्रिज में नहीं रखना, सही, बाहर रखना है, तो तकरीबन 10-15 दिन के अंदर अंदर आपकी तमाम चीजें नॉर्मल आ जाएंगी, जो खासकर कोलेस्ट्रॉल का बहुत इशू आता है या बीपी जिनका हाई रहता है उनके लिए बहुत बड़ा इशू आ जाता है, तो वो अगर ये पीना शुरू करते हैं तो उनका बीपी नॉर्मल हो जाता है। जबरदस्त, क्या बात है। तो घर के हमारे ऐसे मसले जो बाजूकात पता है, अचानक घर में कोई बुजुर्ग उनका बीपी शूट कर समझ भी नहीं आ रहा होता कि फौरी तौर पर उन्हें क्या दिया जाए, तो कम अज कम ऐसी कोई चीज फौरी तौर पर नहीं। अच्छा कुछ ऐसा भी है कि किसी का बीपी शूट करे तो उसे फौरी तौर पर कम अज कम उसको रिलीफ दिया। सबसे बेस्ट जो होते हैं वो बड़ी इलायची के दाने होते हैं, कि जब भी ऐसा हो कि बीपी शूट कर रहा है तो आप फौरी तौर पे या तो बड़ी इलायची जो है छिलके समेत पीस लीजिए, क्योंकि वक्त कम है तो इसलिए उसके दाने निकालिए और उसको जल्दी से उसको तल कर सा कूट के आप एक डोज दे किसके जबान के नीचे, ठीक है, दाने इसके बड़ी इलायची के, तो आप देखिए बीपी बिल्कुल नॉर्मल की तरफ आने लगने, फिर जो डोज देनी है हॉस्पिटल ले जाना है वो आप देखिए, लेकिन टेम्परेरी देखिए बात फरा ये है कि जो हम जो चीज़ें बताते हैं वो इसलिए नहीं बताते कि खुदा ना खाजा आपको ये हार्ट अटैक हो और आप घर पे बैठा रखें, हम ये टेम्परेरी रिलीफ की चीज़ें बताते हैं, जैसे इन्होंने कोलेस्ट्रॉल का बताया और ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, तो ऑर्गेनिक चीज़ें हैं तो वो बहुत उम्दा हैं, वो उसका इलाज भी है। जैसे मेरा एक नुस्खा जो मैं बताता हूँ, आई एम सॉरी कि मैं तो बहुत छोटा सा आदमी हूँ, लेकिन उसमें एक नुस्खा है पान का पत्ता, 40 पुदीने की पत्तियां, अदरक 2 इंच का टुकड़ा, दालचीनी, इन चारों को अगर आप मिला के थोड़ा थोड़ा सुबह बॉयल करके पिए तो 40 दिन में आपका 240 या 270 भी हो तो वो 150 पे आ जाए। अच्छा वाह, जबरदस्त, जरूर ट्राई कीजिएगा, जो लोग सुन रहे हैं वो ट्राई भी करेंगे इसके और ट्राई करके हमें फीडबैक भी दें ताकि बाजू का हमारे पास डेटा भी ऐसे इकट्ठा, कोई एक नुस्खा है उससे कितने लोगों को फायदा हुआ है, क्या उसका रिस्पांस आया। अच्छा ये तो बड़ी जबरदस्त बात आपने की, रिप्लेसमेंट नहीं है डॉक्टर के पास जाने का, लेकिन ये कि घर की वो तमाम चीजें, मेरे जैसे कई लोग हैं, इमरजेंसी का इलाज है, वो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि रिप्लेसमेंट नहीं है, रिप्लेसमेंट है, लेकिन चूंकि इस वक्त हम गजाई तब्दीलियां इतनी हो गई हैं, जो यूरिया हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो टीन पैकिंग की चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, डब्बा पैक चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं, उस वजह से जो बीपी है वो ऐसा शूट करता है कि 200 पे जाता है, तो उससे खच्चा रहता है कि कहीं आपकी कोई ब्रेन में कोई आप चाहें तो इसे
से किसे ठंडा करके रख सकते हैं, रोजाना बना लें, आपकी अपनी मर्जी, आपकी अपनी जैसे कन्वीनियंस पे है, जैसे भी आप इसे बनाना चाहिए। अच्छा और भी कुछ, ये छिल्ली के छिलके क्या करने के लिए जबरदस्त चीज, क्या हम थोड़ा सा कुछ छिलकों का भी हाँ इसके भी बड़ी सीन शुरू कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल, अगर मैं आपको बताऊँ तो इसके साथ एक बड़ा अच्छा किस्सा जुड़ा हुआ है। हमारा जो गार्ड है उसके ब्लैडर के अंदर स्टोन्स है, किडनी में थे, और उसको इसके मदद से पानी दिया गया था, और किस तरह बनता है मैं बता दूंगी, ठीक है, इसलिए कि वो अफोर्ड नहीं कर सकता था। ऐसा ही टीम में गया, उसने दिखाया, उन्होंने कहा जी वो स्टोन जो है वो किडनी से निकल के ब्लैडर में आ गया, उसको बहुत तकलीफ थी और बहुत ज़्यादा उसकी दवा चल रही थी, और साथ में वो पानी पी रहा था जो इससे बना हुआ था, ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने कहा बस 5 दिन बाद आना है, आपने उस आपको ऑपरेशन करके निकाल देंगे, लेजर कर देंगे। जब वो 5 दिन बाद गया तो डॉक्टर ने कहा कि पत्थर गया का है, लिथोट्रिप्सी करेंगे, और वो भी इतना वो परेशान थे कि 5 दिन पहले की रिपोर्ट थी उसमें स्टोन्स थे, लेकिन जब वो गया है तो उस पर कोई उसके अंदर स्टोन नहीं था, वो सब निकल तो चुके। कौन सा जिन था जिसने वो सारे, अल्लाह ताला ने उसको बचाना था, लेकिन मतलब दिखाना चाहिए। ये जो इसके हैं क्या कहते हैं उसको, भुट्टा, भुट्टा, भुट्टे का जो अपने ये छिलका होता है, और छिलके से भी ज्यादा जो उसके बाल होते हैं, इन दोनों का पानी साथ में खरबूजे के बीच, तो मौसम जो है वो आने वाला आने वाला है छिल्ली का भी, और बहुत सारे लोग अभी इसे भून के भी खाएंगे और इसको फेंक देते हैं। हाँ, और इसको सिर्फ पानी बना के आप खटियाई का मसला है। अच्छा, हाँ बिल्कुल, यानी पेशाब में जलन जलन होती है, बहुत तकलीफ होती है, खतरा ड्रॉप ड्रॉप बिल्कुल करते हैं, बहुत तकलीफ में रहते हैं, अब वो सिर्फ इसका बाकी पीना शुरू कर दें, सिर्फ छल्ली का। अच्छा, और उसके अलावा कोई चीज डालने की जरूरत नहीं, तो यूटीआई से उनकी जान छूट जाती है। और ये खवातीन बच्चे खवातीन, और सिर्फ ये नहीं, ये सीजन में तो ये ले लें, खरबूजा सीजन में तो खरबूजे का जो छिलका है उसका पानी भी यूटीआई का बेहतरीन इलाज है। बाकी सिर्फ आपने पीना है उसको, यानी उसको उबाल के, वो उबाल के जो छिलका आपने निकाला, फ्रूट खा लिया और उस छिलके को पानी में पकाया है, और वो पानी आपने थोड़ा थोड़ा करके पूरे दिन में पी लिया, ठीक है, तो वो जो आपका इन्फेक्शन है वो खत्म हो जाता है। अरे वाह, जबरदस्त, कैसी अल्लाह ताला की हिकमत है कि छोटी छोटी चीजें जिन्हें बेकार समझ के फेंक देते हैं। मतलब हर कोई डॉक्टर के पास अगर नहीं जा रहा किसी गांव में, किसी छोटे इलाके में, जब तक वो डॉक्टर के पास पहुंचेंगे उस तकलीफ से जो है अल्लाह ताला ने निजात का रास्ता दिया हुआ है, ठीक है। सारी प्रोडक्ट सारी इन चीजों से ही बन रही है, मतलब करना क्या है, इसको पानी में डालना है, इसको पानी में डालना है। मैं एक मिनट पैन उठा लेती हूँ, ठीक है। सो हमने इसको अच्छी तरह से धो लेने, आप छल्ली के ताजा छिलके ले लें, अगर आपको छल्ली मिलती है बॉईल करके भून के बच्चों को खिला दें, या फिर उसको आप रख लें, जैसे भी आपने उसको यूज करना है, छिलके आपके लिए काम आएंगे। अगर आप समझते हैं कि यूटीआई का मसला है, गुर्दों का मसला है, गुर्दों में का मसला है, तो उन तमाम चीजों में और दर्द अगर बहुत ज्यादा रह रहा है, आप तो 1 लीटर पानी लिया आपने, इसमें तकरीबन आपने थोड़े से छिलके इसके डाल दिए, ठीक है। और एक दाल आती है कुल्थी की दाल, कुल्थी की दाल, कुल्थी, ठीक है, उसको आपने डाल दिया इसमें मुट्ठी भर, और इसको पानी को पका लिया, और जैसे 5 दिन भी पिया है तो वो छोटे छोटे स्टोन्स भी जैसे जर्रात जो होते हैं वो निकल जाते हैं, अगर स्टोन बहुत बड़ा नहीं है, ठीक है। अगर किसी को नहीं है लेकिन वो चाह रहा है कि यार जलन हो रही है, टेंडेंसी है ज्यादातर, तो पी सकते हैं, महीने में 2 से 3 दिन पी लीजिए, हर महीने पी लीजिए, कभी कभार जब आपके घर में खरबूजा आपने खाया है या भुट्टा खाया तो उसका छिलका इस्तेमाल कर ले, ठीक, तो वो भी आपको किडनी के जो बहुत सारे इन्फेक्शन है या अंदर से फ्लश आउट जो है वो क्लियर कर दे, क्लींजिंग हो जाएगी करना खुद को, तो कम अज कम आपके गुर्दों का तो आपकी बॉडी का बिल्कुल डिटॉक्स हो जाएगा, तो ये आप पी सकते हैं, बिल्कुल सही, जबरदस्त। पकाएंगे इसके बाद ये पानी छानेंगे और पी लें, और इस पानी को भी हम रख लें, बिल्कुल। इसको ऐसा होता है कि जब हम किसी पेशेंट को दे रहे होते हैं तो हम तकरीबन 5 लीटर पानी बनाते हैं, और वो 5 लीटर पानी इतना पकाते हैं कि 3 लीटर, और वो 3 लीटर पानी एक दिन में पीना होता है, और 5 दिन की थेरेपी होती है। अच्छा, 3 लीटर पानी एक दिन में पीना, भले थोड़ा थोड़ा करके पूरे दिन बस वही पानी पीना, 3 लीटर पानी एक दिन के लिए बड़ी अच्छी मतलब डोज होती है, और वो रोजाना आपने फ्रेश बनाना है, और 5 दिन के बाद वो सुकून में आ जाता है। अगर हर महीने पी लेते हैं तो जो जिनकी फैमिली में किडनी का इशू है या जिनको पास में कोई इशू रहा है तो वो उससे महफूज रहते हैं। हाँ, इसलिए कि वो कैल्शियम ऑक्सलेट बाजू का वैसे ही टेंडेंसी होती है जेनेटिकली, वो जिसमें ही जमा होता रहता है, और पानी जो पी रहे हैं या जो बहुत ज्यादा कैल्शियम का यूज कर रहे हैं टेबलेट किसी भी फॉर्म में, तो वो जमा होता रहता है, तो उसकी वजह से बाज लोगों के सीने में पत्थर होता है, बाज लोगों के गुर्दे जोश मलियाबादी ने एक बड़ी अच्छी बात कही थी। हाँ। कि हमारे लाहौर के एक बुजुर्ग थे तो उनको गुर्दे में पत्थरी हो गई, सही, तो उन्होंने कहा कि मौलाना अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अंदर से संसार कर रहा है। सो इस मजेदार से लतीफे के साथ हम लेंगे एक ब्रेक, लेकिन वापस आइएगा, इसलिए कि अभी आपने आपको बताना है कि छिलकों से और पत्तों से कैसे आप अपनी खूबसूरती में मजीद निखार ला सकते हैं। सो ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात।
मजीद जनाब, आज हम आपको बता रहे हैं पत्तों से बीजों से सेहत और छिलकों से निखार। और ये कोई महंगा सौदा नहीं है, इसलिए कि बीज हमारे घर में मुख्तलिफ किस्म के मौजूद होते हैं और बहुत सस्ते से हमें अवेलेबल होते हैं। बाज़ औक़ात हम फेंक देते हैं जिन बीजों को, तरबूज को, खरबूजे या फिर कद्दू के बीज, अगर हम उन्हें छील कर अपने घर में इस्तेमाल कर लें तो कैसे उससे खूबसूरती, सेहत और निखार मिलता है। हमारे तीनों एक्सपर्ट्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं। उमेर राहील है मेरे साथ, हकीम वासित साहब है मेरे साथ, शेफ फराह। कैसी हैं? मैं ठीक हूँ। आप क्या बन रहा है? मैंने आपको देखा छिलकों से आप कुछ बना रही हैं अभी। मैं ठीक हूँ, इसलिए कहा कि मैंने इतनी अच्छी अच्छी चीजें देखी हैं, इतनी सेहत आपकी सेहत के लिए, आपकी खूबसूरती के लिए। भाई मैं मुसलसल अंडा खा रही हूं, मैंने वो रखा हुआ है अपने पास। हाँ ये तो, ये मैंने भी खाया था, सब खा रहे थे, तो एनर्जी कुछ ज्यादा आ गई है मेरे अंदर। अच्छा अब एनर्जी, अब खूबसूरती जो होगी हमारी होगी पत्तों से खूबसूरती भी होगी थोड़ी सी, ठीक है? क्योंकि हम स्मार्ट हो जाएंगे तो हम खूबसूरत लगेंगे, अच्छे दिखने लगेंगे। तो स्मार्ट होना भी बहुत जरूरी है, अपने वजन को कम करना भी बहुत जरूरी है सेहत के साथ, कि हमारे बाल भी अच्छे रहें, स्किन भी अच्छी रहे, हम पतली भी हो जाए। तो पत्तों से मैं बनाने वाली एक बहुत अच्छा मजेदार सा सूप बना, बहुत अच्छा सूप होगा, आप पत्तों से बना सकती हैं। आपने देखा होगा कि हम बंद गोभी का जो पत्ता होता है बंद गोभी का, उसी से हम सूप पी रहे होते हैं। अगर वजन कम करने की बात आती है तो हमारे दिमाग में वही चीजें आती हैं, फिर नींबू पानी आता है हमारे जहन में, दूसरी चीजों की तरफ जाते ही नहीं है वजन कम करने के लिए, फिर डाइट फूड की तरफ चले जाते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि पत्तों से जो हम ये सूप बनाने वाले हैं, कौन कौन से पत्ते होंगे, किस तरह से हमारा वजन, कितनी तेजी से हमारा वजन कम होगा, ठीक है? सबसे पहले तो वही बंद गोभी मैंने यहाँ ले ली है, इतने भी पत्ते होते हैं, ठीक। मैंने एक कप के बराबर ले लिया। फ्रेश मेथी मेरे पास है, वो मैंने ले ली इसके अंदर। आपको अच्छी तरह से धो लेना है, ठीक है? इसके अंदर मट्टी होती है, सारे आपने पत्तों को अच्छी तरह से धो लेना है, ठीक है? अगर आपको फ्रेश मेथी नहीं मिल रही तो ये आपके पास ड्राई मेथी पूरा साल आपके पास अवेलेबल होती है, आप वो भी ऐड कर सकते हैं उसके अंदर, लेकिन ताजा है तो मैंने वो इसके अंदर ऐड कर ली है। अच्छा इसके अंदर मैं डालूंगी अमरूद के पत्ते, ठीक है? अमरूद के पत्ते आपके पेट की बहुत सारी बीमारियां खत्म करता है। जब आपके पेट की बीमारी खत्म होती है, आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है या क्लियर होता है, तो आपका वजन ऑटोमेटिकली कम होना शुरू हो जाता है, ठीक है? लेकिन इस सूप को ऐसे करके तो नहीं पीना पड़ेगा? बिल्कुल भी नहीं पीना पड़ेगा, बड़ा मजेदार सा होगा। अच्छा। मैं आगे बताती जा रही हूँ कि इसमें देंगे सही, तो ये कितने कारामद होते हैं, कितना जल्दी आपका वजन कम करते हैं, क्योंकि हमें सबर नहीं होता, हम चाहते हैं कि बस हमारा वजन है वो चंद दिनों में कम हो जाए। बिल्कुल सही। तो ये आप सूप पियेंगे, मजेदार सा सूप भी होगा। वैसे आपसे गलती हो जाती है, कभी हम फ्राई चीजें खा भी लेते हैं तो उसको वो हजम भी जल्दी कर देता है, ठीक है? लाइक हम ग्रीन टी पीते हैं कि हमने बहुत ऑयली चीजें खा ली तो ग्रीन टी पी लेते हैं, ग्रीन टी का जायका बहुत सारे लोगों को अच्छा नहीं, ठीक है? उससे तो ये बहुत ही अच्छा उसका जायका होगा, उसको आप इजीली पी सकते हैं। ग्रीन टी आप वन कप नहीं पी सकते, ये वाला आप जूसे एक बॉल भर के आप पी लेंगे, इतना अच्छा इसका जायका होता है। ये मैंने ले लिया इसके अंदर, साथ साथ में पालक पूरा आयरन से भरपूर मेरे पास पालक है, वो थोड़े से दो पत्ते मैं इसके अंदर डालूंगी। पालक का ज्यादा इस्तेमाल इसलिए नहीं करेंगे कड़वा ना हो जाए, ठीक है? ये पानी थोड़ा सा कड़वा ना हो जाए, इसलिए मैंने दो ही पत्ते इसके अंदर लिए हैं, ठीक है? इसको मैं उबालूंगी। अच्छा मैंने यहाँ पर तकरीबन तीन ग्लास मैंने पानी लिए थे, उसको मैंने बॉइल कर दिया, ये सारे पत्ते मैंने डाल दिए। इसको एक ग्लास हो जाए तब इसको चूल्हा हमने बंद करना है, पकाना है, इतना पकाना है इसको, ठीक है? ये मेरे पास है वाइट जीरा, वाइट जीरा भी आपके वजन को कम करने में बहुत ही कारामद है, वन टी स्पून मैंने इसके अंदर ले लिया, ठीक है? और ये मेरे पास है, ये हमारे पास है काली मिर्च के, ये दाने हैं काली मिर्च के, ठीक है? मैंने पिसी भी काली मिर्च नहीं ली, इसके दाने ले लिए, उसको पकाना है मैंने, इतना पकाना है कि तीन ग्लास से सिर्फ एक ग्लास रह जाए। सही। फिर इसको आपने छान लेना है, क्योंकि इस तरह तो हम इसको नहीं पी सकते इस सूप को, इसको छान लेना है। छानने के बाद अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए, सूप की शक्ल क्यों नहीं आ रही, सूप आपको पता है बेसिकली बिल्कुल लाइट होता है, लेकिन आप चाहते हैं कॉर्न सूप बिल्कुल ले सकते हैं, आप चाहते हैं कि कॉर्न सूप मुझे बनाना है, इसमें क्या करना है, जौ का आटा डालना है वन टीस्पून, ठीक है? जौ का आटा डाल देंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा। सही। वो आपकी मर्जी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी मर्जी है। आपने इसमें कॉर्नफ्लोर नहीं डाला? बिल्कुल भी नहीं डाला, बिल्कुल नहीं डाला, क्योंकि आपकी सेहत के लिए है, आपके वजन को कम करने के लिए है, ठीक है? तो आप जौ का आटा डाल सकते हैं जब वो एक ग्लास हो जाए, ठीक है? तो वो आपको गाढ़ा हो जाएगा। वैसे ही पीना चाहे, मुझे तो वैसे ही अच्छे लगते हैं तो मैं तो वैसे ही पी लेती हूँ सूप को। बस वो पकने का टाइम देना है, थोड़ा सा तसल्ली के साथ उसको पकने दें आप, तो ये जब सूप पक जाएगा एक ग्लास रह जाएगा, तो आप इसको छान के आप पिए, आप देखिए इतना मजेदार और गरम गरम इसको पिए, इतना मजा आपको आएगा। और इस सूप के पीने के बाद आपको भूख नहीं लगेगी, ठीक है? क्योंकि आपका पेट भर जाएगा, इतने सारे इसके अंदर विटामिन्स हैं जो आपकी बॉडी को मिल जाएंगे, तो आपको भूख का एहसास नहीं होगा, क्रेविंग वो नहीं होगी कि हम ये खाना खा लें वो खाना खा लें, तो हमारा जो वजन बढ़, ठीक है? इससे फायदा एक ही होगा। और जो आप खाना खा चुके हैं, आप शादी में गए हैं, शादी में बहुत सारी चीजें होती हैं, आपको बड़ी टेंशन हो रही है घर जाके मैं क्या करूं, तो ये सूप बना लें, उसको पी लें, तो आपको ये सुकून हो जाएगा और जल्दी से आपका खाना जो हजम हो जाएगा, और सुकून करें और आपको तसल्ली हो जाएगी अब मेरा वजन कम होना शुरू हो जाएगा। जब आप सोचेंगे तो आपका वजन वाकई में कम होना शुरू हो जाएगा, और एक महीने में बहुत आपको ज्यादा
फील होना शुरू हो गया। गुड। अच्छा जी हकीम साहब, बारी आई आपकी। अब आप हमें क्या बताने वाले हैं? इससे कि मैं तो बड़ी जबरदस्त सी चीजें यहाँ पे देखें मैं ये बीज है, ये हड़ है, अच्छा ठीक है, ये बेहड़ा है हर, और ये है आमला। आमला, अच्छा ये तीन चीजें हैं, ये त्रिफला बनाने लगे हैं। त्रिफला है, ये त्रिफला को ये करना, ये इन तीनों चीजों को बीज हैं, ये चूंकि बीज पे हमारा टॉपिक है, ठीक है, तो इसे आप तीनों चीजों को पीस लीजिए और तकरीबन 5 ग्राम पाउडर सुबह और 5 ग्राम असर के टाइम पे खाली पेट आप खाइए। तो ये इस पदा जाता है, इससे कैप्सूल्स कर दें, मेरे पास क्लिनिक पे इसके कैप्सूल भी होते हैं। ये भी हो सकता है आके पानी में भिगो दिया करें और फिर वो पोटली निकाल के फेंक दिया करें, पानी पी लिया। हाँ, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। तीनों चीजें आप इस तरह कर लीजिए। तो इसका खासा ये है, इसका फायदा ये है कि ये आपके जिस्म को नरिशमेंट देता है, आपके सर के दर्द, आपके नजला जुकाम, आपके पाँव, आपके एड़ी के दर्द के लिए भी ये बड़ी उम्दा चीज है। एड़ी का जो खास यूरिक एसिड की वजह से बढ़ जाता है। तो ये तीन चीजें हैं, हर बेहड़ा आमला, और इसमें इस वक्त दुनिया पे जो है ये त्रिफला के नाम से हिंदुस्तान के अलावा और कनाडा वगैरह से भी इतने लोग इसकी डिमांड करते हैं। ये कब्ज के लिए भी, कब्ज कुशा भी है, कब्ज किशा भी है। अच्छा। क्योंकि देखिए जो सिस्टम है, जो कानून है तिप का, वो कि जब तक आपके पेट को साफ नहीं किया जाएगा, जरासीम नहीं निकाले जाएंगे, तो आपके बीमारियां खत्म नहीं होंगी। तो वो ये तो इसका किरदार है कि ये कॉन्स्टिपेशन को भी सही करता है और चीजें जो है उनको वो लाइन अप करके आपको सेहत देता है। अच्छा हकीम साहब, बाजू का पांव सूज जाते हैं जी, और खवातीन के पांव बहुत सूजते हैं, बहुत सूज, मतलब ज्यादा खड़े रहे सूज तो सूज जाते हैं, या फिर प्रेगनेंसी में बहुत सूज रहे होते हैं, क्या हल है इसका? अलग अलग वजूहत होती हैं, एक तो सूजन आजकल जो वेरिकोज वेंस की वजह से होती है, ठीक है, और एक और जिसे हम एलिफेंट स्वेलिंग कहते हैं, जिसे फील पा, एक मर्स का नाम है फील पा, तो इन सब के लिए जो सबसे अच्छी चीज होती है वो मको होता है। अच्छा। कि मैंने इस पे बाकायदा दिया, इसे मको, अर्क मको मैंने दिया, उससे सही हुआ। अर्क सौंफ बहुत उम्दा चीज होती है इसमें, ठीक है, और तीसरी चीज जीरे का अर्क, अर्क जीरा। तो अलग अलग पीना है, अलग अलग नहीं, तीनों को यकजा करके एक जगह करके, जैसी भी सॉइलिंग हो, अगर आपको ये अर्क नहीं मिलते तो आप मको दाना बाजार से मंगवा लीजिए, सफेद जीरा मंगवा लीजिए, और इसको सौंफ मंगवा लीजिए, इन तीनों चीजों को एक जगह जोशांदे की सूरत में आप पियेंगे, तो वो भी यानी पानी डाल के उबाल, उबाल के छान के, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास एक बड़ी अच्छी चीज है जिसे हम चिया सीड्स कहते हैं, ठीक है। चिया सीड्स के ऊपर काफी आजकल मैंने नेट पर भी देखा, और ये हमारी बहुत पुरानी दवा है जिसे हम तो चिया सीड्स, तो आजकल के नए लोग तुख्मे बलंगा भी कहते हैं, इसमें तुलसी को इसमें तुख्मे तुलसी भी कहते हैं, तुख्मे बलंगा भी कहते हैं, और इसी तरीके से इसमें दूसरी चीज जो शामिल होगी वो होगी दारचीनी। हमें करना ये है कि ये बीज मैंने पहले से आप लोगों को दिखाने के लिए इसमें पानी मैंने डाल दिया था, ठीक है, और इसमें दालचीनी नहीं डाली, अब हमने दालचीनी पिसी हुई इसमें थोड़ी सी डाल दी। अब इसे करना ये है कि आपको पानी में डाल के जब आप देखेंगे इस शक्ल का ये हो जाएगा, जेल बन जाएगा, बिल्कुल ये जम जाता है। अब ये जो डोज मैंने किया ये तकरीबन जो है 25 ग्राम तुख्मे बलंगा था, ठीक है, चिया सीड्स, तुख्मे बलंगा, ये सब एक ही चीज़ है, ठीक है, ठीक है। इसको इस तरीके से करके इसमें दालचीनी पाउडर डाल दीजिए, और उसके बाद सुबह के वक्त इसको 10-15 मिनट पहले इसको करना पड़ेगा, और ये आप पी लीजिए, आप देखेंगे कि आपके फैट्स जिस्म से कम हो जाएंगे, जो सबसे अहम फैट्स होते हैं जिस्म में, वो पेट लोगों का बढ़ जाता है, कूल जाता है, रानों से जो गोश पड़ जाता है, तो उसके लिए ये बेहतरीन दवा है, बेहतरीन बीज है, बिल्कुल सही है। अच्छा उमर अहिल, मुझे ये भी पता है कि इसके अंदर वो बहुत ज्यादा होता है, ओमेगा 6 और ओमेगा 3 बहुत ज्यादा होता है, यानी मछली अगर आप नहीं खा सकते और ये रोजाना जो है वो ले लेते हैं, तो आपको मछली ना खाने से भी के बावजूद ओमेगा 3 और 6 मिल जाते हैं, आपकी हड्डियां मजबूत रहती हैं, आपके मसल्स टेंडन जो है वो अच्छे रहते हैं, ठीक है, आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो आपकी सही रहती है, बिल्कुल सही। तो इसका कोई खूबसूरती फर्स के इसको, इसका कोई मसाज भी कर सकते हैं चेहरे पे, कुछ के लिए बहुत जबरदस्त है। इसका सिरम बनता है जिसे तो बासित भाई ने बहुत ज्यादा डाला, इसको थोड़ा सा ये और अलसी दोनों का थोड़ा थोड़ा सा जो है लाइक आधा आधा चाय का चमचा एक गिलास पानी में आप रात को भिगो दें, नीम गरम पानी में डाल के हल्का सा उसको हल्की आंच पे पकाएं, ठीक है, तो उसका जेल सा बन जाएगा, ठीक है। उस जेल को जो है आप छान लें, वो आपका बड़ा स्किन फॉर्मिंग, स्किन स्मूदिंग जेल बन जाता है, ठीक है, या उसको सीरम भी कह सकते हैं। उसमें थोड़ा सा विटामिन सी डालें, और विटामिन सी भी नहीं डाल रहे तो हम बात करें छिलकों की, कीनू के छिलके आ रहे हैं,
कीनू के छिलके जो है थोड़ा सा उसमें क्रश करके डाल दें, ठीक है। तो ये आपका बेहतरीन आपके स्किन फॉर्मिंग का, स्किन वाइटनिंग का और जो स्किन जो टू टोन स्किन हो जाती है उसका सिरम बन जाता है, ठीक है। आप इसको बना के इसको छान लीजिए रात को, थोड़ा सा जब जेल सा हो जाएगा, बल्कि मैं भी आपको बना के दिखा देती हूँ, और रात को आप ये फेस पे लगा के सोइए, ठीक है। आपको कुछ और लगाने की जरूरत नहीं है, स्किन बिल्कुल सर्दी हो या गर्मी बिल्कुल एकदम से स्मूथ और फ्लॉलेस रहेगी। बिल्कुल सही, जबरदस्त। अच्छा, कुछ जामुन की गुठली भी रखी हुई आपने बीजों के जिक्र है। अच्छा, आप पहचान लिए। तो ये जामुन की गुठलियाँ, सूखी गुठलियाँ जो हैं हर जगह मिल जाती हैं पंसारी के पास, ये आपको लेनी। ये बेसिकली इसकी एक क्वांटिटी जो हम नहीं ले सकते एक वक्त डोज, उसके अंदर इंसुलिन प्रोडक्शन होती है, प्रोड्यूस होती है। तो ये वो लोग जो के पीसीओ के मरीज हैं, वो लोग जो के शुगर के मरीज हैं, वो लोग मतलब जिनको पॉलीसिस्टिक ओवरीज का मसला है, इसलिए कि उनका इंसुलिन लेवल जो है, इंसुलिन लेवल उनका जो है वो हाई हो जाता है। जामुन सबने खाए हुए हैं यार, जामुन की गुठली है, सिंपल आप उसको जमा करके आप ले पूरा साल आपको काम आ जाएगी। तो ये बाजार में मिल जाती है, तो इसे आप लीजिए और इसे पीस के 5 ग्राम सुबह 5 ग्राम शाम लीजिए। वो बच्चियां जो कि अमूमन एक मखसूस दवा है जो शुगर की डॉक्टर जितने लेडी डॉक्टर वो उनको दे देती हैं कि साहब आप ये वाली फेज खाइए या वो वाली फेज खाइए, तो वो उसको छोड़िए। और ये जामुन क्या 5 ग्राम सुबह 5 ग्राम से वही काम करेगा, उससे बेहतर काम करेगी और उसके साइड इफेक्ट्स जो होते हैं वो आपको नहीं मिलते। इसलिए मैंने कहा कि ये पीसीओ के पेशेंट और बिफोर प्रेगनेंसी जो है प्रॉब्लम होता है कि इंसुलिन लेवल हाई करने के जो होता है उसको नीचे लाने के लिए, तो ये मुख्तलिफ चीज़ें होते हैं कि अनबैलेंस जो इंसुलिन हो जाए उसके लिए ये बेहतरीन चीज़ है मग से जामुन, ठीक है। जामुन के बीज, जामुन के बीज की एक बड़ी खूबसूरत बात है, जो लोग सुरीले होना चाहते हैं, अरे तो इसकी गुठली का जो पाउडर बना के रख लें और सुबह और शाम थोड़ा थोड़ा चाट लिया करें, तो उनकी आवाज़ जो है ना उसमें खड़खड़ाहट खत्म हो जाती है, आवाज़ सुरीली हो जाती है। क्या बात है जी, तो मैंने गाना गाना हूँ तो मैं भी सुबह सुबह ये करना शुरू कर दूँ। गुड, सो हम लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हम आ रहे हैं फिर वापस। खुशामदीद जनाब, आज हम आपको भला क्या बता रहे हैं। अभी तक अगर आपने प्रोग्राम मिस किया है तो हम बात कर रहे हैं पत्तों से खूबसूरती, बीजों से सेहत और छिलकों, और आखिरी जो बात है बड़ी जबरदस्त किस्म की, हकीम अब्दुल बासित साहब ने हमें बताई कि आप जामुन की जो गुठली है, जामुन के जो बीज को 5 ग्राम अगर आप उसको ले लें या किसी भी वक्त आप दिन में ले लें तो उससे इंसुलिन लेवल बेहतर होता है। सुबह के वक्त लेना जरूरी है या किसी भी वक्त? सुबह असल में चूंकि निहार मुंह जो है वो उसके फवाइद अलग होते हैं, ठीक है। इंसुलिन लेवल डिसबैलेंस में भी चलता है और शुगर पेशेंट भी इसको ले। बिल्कुल सही, शुगर पेशेंट भी इसको ले। अच्छा जी, अब हमें क्या बताने जा रही हैं उम्मे रही? हमने आज बड़ी सेहत की बातें की लेकिन थोड़ी सी खूबसूरती जरूरी है, और जरूरी तो हजम ही कुछ नहीं होता है। तो छिलके, एक और छिलका जिसको हम बिल्कुल ही खाते में नहीं लाते वो है प्याज का छिलका, ठीक है। एक तो इसका हम क्या करेंगे, लेकिन इससे बड़ा अच्छा डाई होता है, कपड़े भी इससे रंगे जाते हैं। और इसका तरीका ये कि पहले मैं डाल दूँ ताकि इसकी शोर बंद हो जाए, ठीक है। तेल लिया आपने, स्याह तिल का तेल ले लिया, नहीं तो कोई भी जो तेल आपके ऑयल है वो आप ले लीजिए, तिलों का तेल हो तो अच्छा है। हाँ, काले वाले तिलों का। इसमें हम जो प्याज के छिलके वो आप इसमें डाल दें, यानी जो आप प्याज के छिलके कूड़े में फेंकते हैं वो डाल दें, जमा करते रहें, बिल्कुल सूखे वाले जो ड्राई सूखे हैं ताजे जैसे भी है उसको कोई मसला नहीं है। एक तो ये वाला छिलका होता है सलाद है, एक अंदर जिसके साथ प्याज की एक झिल्ली होती है वो भी बड़ी, वो भी डाल दें, वो भी डाल दें, ठीक है। और इसमें जो है हम डालेंगे आलू के छिलके, ठीक है। बस जो आपने सब्जी बनाई है आज, आलू की तरकारी बनाई है उसका छिलका सब इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। और अगर आपके पास चुकंदर, आज आपने चुकंदर का कुछ बनाया है तो वो भी डाल, ये छिलके भी डाल दें। अच्छा, इसको हम हल्की आंच पे पकाएंगे और जब ये तमाम चीज़ें तीनों चीज़ें जल जाएंगी तो इस तेल को आपने ठंडा कर लेना है, छान लेना, ठीक है। हल्की आंच पे तब ये तमाम तीनों छिलके जल जाएंगे, ठीक है। और इस तेल का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इस तेल को ठंडा करके ये तेल आपने लगाना शुरू करना है, जो वक्त से पहले बाल सफेद हो रहे हैं, ठीक है, उन पे हल्का हल्का रेड कलर आना शुरू, रेड कलर आता है, ब्राउन डार्क ब्राउन कलर आता है। और जिनके बाल बहुत गिर रहे हैं उनके लिए बहुत इफेक्टिव है, इसलिए कि जो प्याज इसमें आर्जिनाइन होता है और वो प्रमोट करता है हेल्थ ग्रोथ को, ठीक है। तो उसके अंदर प्याज का, वो भी तो कहते हैं ना कि प्याज के प्याज का करने अच्छी तरह, और उसका नहीं, प्याज का पानी लगाते हैं तो उससे ग्रोथ होती है, अदरक का पानी लगाते हैं तो इसमें जो है हम मतलब कलर के साथ साथ ग्रोथ होगा, ठीक है। तो इस तेल को आप लगाना शुरू कर दीजिए, रोजाना भी लगा सकते हैं, नहीं तो आप एक दिन छोड़ के एक दिन लगाइए, ठीक है। हल्का हल्का सा लगा लेंगे जड़ों में या जहाँ जहाँ पे सफेद बाल है उस पर लगा लेंगे, ठीक है। तो उस पर एकदम से तो नहीं आता लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कलर आना शुरू हो जाता है। कुछ ही अरसे के इस्तेमाल के बाद जो सफेद बाल है ऊपर से जो सफेद है वो आपके कलर में आ जाएंगे, ठीक है। उनमें एक हल्का सा पहले लाइट ब्राउन कलर होगा,
कलर होगा फिर वो ब्लैक में आ जाएगा, फिर वो ब्लैक में चला जाएगा। इस तरह से ये आपका तेल बन जाता है। और साथ में मैंने आपको भी सिरम कहा था, ये मैं आपको पन हो गया चूल्हा, ठीक है, कि हम जो है अलसी के साथ जो है तुखमे बालंगा और अलसी, इसका बड़ा अच्छा सिरम बनता है, ठीक है। ये किस तरह से बनता है कि आपने इसमें थोड़ा सा पानी लिया, अलसी के बीज डाल दिए और तुखमे बालंगा डाल दिया, लेकिन बहुत थोड़ा थोड़ा डालेंगे हम, ठीक है, और इसको हल्की आंच पे, ठीक है, तब तक ये थोड़ा लेसदार हो जाएगा। हाँ, बस थोड़ी देर के बाद जैसे एक से दो जोश आएंगे तो ये लेसदार हो जाएगा। अब इसका पानी आपने निकाल लेना, ठीक है, और ये पानी आपके स्किन के स्मूथनेस के लिए, रिंकल्स के लिए, रफ स्किन के लिए, जो ड्राइनेस है उसको खत्म करता है, और इवन जो आपके बाल रफ हो जाते हैं उस पर भी लगाते हैं तो वो भी स्मूथ होना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, स्प्लिटेंट्स के लिए भी अच्छा है। बिल्कुल, आप लेके हल्का सा लगा लें आफ्टर शावर तो वो बालों के अंदर जैसे लाइक सिरम आपने लगा लिया, तो ये वैसा एक ऐसा सिरम है आपका जो कि आपके बालों के लिए, आपकी बॉडी के लिए, आपके फेस के लिए काम करेगा। वाह, बिल्कुल सही। अरे फरा, कुछ आप बच्चों को भी छिलके खिलाने वाली? बिल्कुल, बच्चों को भी छिलके खिलाने वाली हूं। सब्जी नहीं खाते, फल नहीं खाते, छिलके कहां से खाएंगे? छिलके मैं बिल्कुल खिलाऊंगी, बच्चे बड़े शौक से खाएंगे, और बच्चों को बताने की जरूरत क्या है कि इनको छिलकों की कोई चीज खिलाई जाती है। बच्चों के नाम पे आज अशफाक अलवी को आपने खिला के दिखाना है, ठीक है। अच्छा, मैंने ये सूप बनाया था, मैं इसकी छोटी सी बात आपके साथ शेयर कर लूँ कि सूप बनाया था तो ये हमारा पक चुका है सूप, और इस तरह से सूप बन जाएगा। आप इसको पी लें अपने वजन कम करने के लिए, और जितनी भी सब्जियां थी आपने इसको क्या करना है, इसको पीस लेना है, ठीक है, ठीक है, इसको अच्छा सा पेस्ट बना लेना है, स्किन पॉलिश क्रीम बन जाएगी आपकी, बहुत अच्छी। क्या बात है, मुंह पे लगाए इसको और जबरदस्त स्किन पॉलिश क्रीम बन जाएगी, और इसको बालों पे भी लगा सकते हैं, बालों पे लग जाएगी डैंड्रफ के लिए, और स्किन पॉलिश आपकी क्रीम बन जाएगी। सबसे बड़ा खासा ये जो इन्होंने इस वक्त सूप बनाया है, गोभी के पत्ते और जो दूसरे तक भी इन्होंने डाला है, पालक डाली, मेथी डाली, मेथी, इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये दिल की बंद रगों को खोलता है। अच्छा। दूसरा इसका फायदा ये है कि खून के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल शामिल होता है उसे वो कम करता है, ठीक है। तीसरा इसका खासा ये है कि पेट को बाहर निकलने से रोकेगा, वजन कम करेगा, और इसका सबसे ये है कि इसको रोजाना अगर पिया जाए तो बालों को गिरने से भी रोकेगा। क्या बात है, आयरन इतना जबरदस्त है इसमें कि हर एक चीज को वो कर देगा, कॉम्पेंसेट कर देगा। अच्छा, अब मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए, मैं कटलेट्स बना रही हूँ बच्चों के लिए जो छिलकों का होगा, ठीक है। आप कभी सोच भी नहीं सकते कि बच्चे छिलके खाएंगे, फ्रूट नहीं खाते तो छिलके कहाँ से खाएंगे। लेकिन मैंने थोड़ी सी चीटिंग कर ली, मैं बच्चों के साथ करती हूँ, बच्चों की सेहत का मामला है तो आपको चीटिंग की इजाजत होती है, ठीक है, आप उनका ख्याल रखें। मैंने छिलके कौन कौन से लिए मैं आपको बता दूं कि मैंने केले के छिलके लिए, पहले से मैंने उसको पीस के रख लिया क्योंकि टाइम की बचत हो जाए हमारे पास। केले के छिलके, सेब के छिलके थे आपके सामने, छिले हुए नजर भी आ रहे हैं, छिले हुए नजर आ रहे हैं, सेब के थे, और ये मैंने थोड़े से टमाटर के छिलके ले लिए थे मैंने इसके अंदर, चुकंदर भी डाला था, चुकंदर भी बिल्कुल डाला था, चुकंदर डाला था, केला और सेब और ये टमाटर, ये चार मैंने छिलके इसके अंदर शामिल किए थे, ठीक है। हमने इसमें कटलेट्स बनाने तो आलू तो आपको बॉयल करना ही पड़ेगा, आलू आपने बॉयल कर लिए, वरना हम क्या करते हैं चिकन का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो ये मैंने इसके छिलकों का सारा पेस्ट बना के इसके अंदर डाल देती हूँ, ठीक है, पेस्ट बना के डाला। ये छिलकों के नगेट्स बनाने से फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि बच्चों को जितने भी प्रोटीन, विटामिन, जितनी भी एनर्जी चाहिए होती है वो बच्चों को फूड के जरिए नहीं मिलती। बच्चे क्या बाहर का जंक या चिप्स पे चले जाते हैं या जूसेस पे, बाहर की जूसेस पे चले जाते हैं, और बच्चे हमारे वीक से वीक होते जा रहे हैं क्योंकि उनको वो प्रोटीन, वो उनको विटामिन्स नहीं मिल रहे जो हम देना चाह रहे हैं खालिस ग़िज़ा से। तो आप ये फ्रूट भी नहीं खाएंगे, सब्जियां भी नहीं खाते बच्चे, तब इसका क्या इलाज किया जाए? तो आप थोड़ी सी चीटिंग कर लें बच्चों को फूड देने के लिए, आप इनको सारा पीस लें अच्छी तरीके से, और उसके अच्छे से आपने बना लेने हैं कटलेट्स, बना लेने हैं बच्चों को खिलाना है, बच्चे को बिल्कुल भी नहीं पता लगेगा, और बच्चों में एक ताकत सी आएगी, बड़े भी खा सकते हैं, बच्चे भी खा सकते हैं, और वो लोग जिनको बड़ी नफरत होती है सब्जी से, बड़ी चिड़ सी होती है कि सब्जी नहीं खानी हमने, मुंह बिगड़ जाते हैं सब्जी सब्जी नहीं खानी, तो उनके लिए भी अच्छा होता है, उनको एनर्जी प्रोवाइड करता है। अब इसमें अच्छा, मैंने ये ले लिया, इसमें मैंने व्हाइट जीरा डाल दिया, ठीक है, हमारा मकसद है उनको एनर्जी देना, उनको मसालों का कम इस्तेमाल करेंगे, हमें वही सारी चीजें चाहिए जो हम इनके छिलकों के अंदर है, और ये मैंने ले लिया, और थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर, बिल्कुल हल्का सा हल्दी पाउडर डालूंगी, ठीक है, ठीक है, मिर्च चाहिए होगी शायद आपको, मिर्च मुझे बिल्कुल थोड़ी सी, क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मिर्च का इस्तेमाल कम होगा, ठीक है, ठीक है। अच्छा, मैंने इसमें जब पीसा था तो मैंने काली मिर्च थोड़ी सी डाल दी थी, तरह से ये मिक्स हो जाए, उसको मिक्स कर दूंगी। और वैसे अमूमन हम क्या करते हैं, अंडे से हम लोग कटलेट्स को तैयार करते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे क्या करूंगी, जौ का आटा लूंगी जो अच्छा। बच्चों की सेहत के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है, जौ का आटे का इस्तेमाल करूंगी तकरीबन 1 टेबल स्पून, और इसी से हम कबाब बनाएंगे जिस तरह से शेप से आप कबाब बनाना चाहें। मुझे ऑयल चाहिए होगा, ऑयल दे दीजिए थोड़ा सा, फ्राई कर लूँ मैं। ऑयल हम आपको ऑयल अभी देते हैं, तेल लेके ये जल्दी से बन जाता है, इसको देर भी नहीं लगती है। हम इस कटलेट्स में हो गया, सो हमने तेल डाल लिया, तेल थोड़ा सा और डालेगा, और डाले थोड़ा सा और डाल देंगे, ठीक है,
तो तेल डालकर ठीक है, और इसके अच्छे से हमने कबाब बना कटलेट्स बना लेने जिस शेप में आप चाहें। क्या हो रहा है? मिलावट वाला तेल था। हाँ कुछ है इसमें मसला है, फिर बात करें पानी के साथ। तो हम चाहें तो राउंड शेप में बना लें, चाहें तो लंबे में बना लें, कहीं से ही नहीं पता लग रहा कि आपने इसमें छिलकों का इस्तेमाल किया गया है। और इतने मज़ेदार बनते हैं, इतने अच्छे बनते हैं, चाहे तो आप भुजिया बना के भी खिला सकते हैं, सब्जी बनाने की भी खिला सकते हैं। और पता है ये देखो यहाँ पे बजट इसका कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं है। माँ की थोड़ी सी सिर्फ एफर्ट है कि वो बहुत सारी चीज़ों को इस तरह से बच्चों को मल्टीविटामिन दे रहे होते हैं, दूसरे सोर्सेज दे रहे होते हैं, तो आप नेचुरल चीज़ें क्यों ना दें जो आपके घर में अवेलेबल हैं। और आप इसको थोड़ी सी मेहनत से, थोड़ी सी समझदारी से आप इसको बना सकते हैं, खिला सकते हैं। इस तरह छिलकों का आप हलवा बना के बच्चों को खिला सकते, कस्टर्ड भी डाल के खिला सकते इसी पेस्ट को। अच्छा हकीम साहब, आप जैसे ये पान का पत्ता पड़ा हुआ है, एक जमाना था मुझे दीजिएगा फरा कि पान का पत्ता जो है वो बहुत इस्तेमाल हुआ करता था ना, लोग बड़े शौक से पान की ग्लोरी खाया करते थे, बनाया करते, अब नहीं इतना होता। तो इसके फायदे क्या हैं? वो फायर वाला पान भी आ गया, आग वाला, वो भी हम लोगों ने खाया है। अच्छा वाकई? वो खाने से मुंह से आग निकलती है? नहीं, वो बस एक तमाशा है। अच्छा सही, लेकिन इसके फायदे क्या हैं? पान खाना चाहिए क्या? बस भाई बताएंगे, मैं बता देती हूँ। देखिए पान का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, पहले ये पान जो इंट्रोड्यूस हुआ था, छालिया और पान बेसिकली दवाएं थी। अच्छा ठीक है। पान की बेलें लगती थी और उन बेलों से इसको तोड़ के और इसे सुखा कर इसका पाउडर किया जाता था, और उमूमन जो जल्दी मामलात होते थे उसके मरहम में भी इसको डाला जाता था लगाने के लिए। जी अच्छा। और इसी तरीके से इसको कई दवाओं में जो कि मुसफ़ी खून होती थी उनमें डाला जाता था। ठीक है। जिन लोगों के गले में दर्द होता था उसकी इसके रस निकाल के और इसमें अदरक का जूस मिला के पिलाया जाता था। ठीक है। अब छालिया जो थी वो आपको पता है शुगर की दवा भी है। छालिया शुगर की दवा भी थी। अच्छा। पहले की बात कर रहा हूँ, अब तो छालिया को गुटखा क्या क्या उसमें चीजें मिलाई जाती हैं, तो छालिया अभी भी मेरे पास जो शुगर ऑफ पाउडर मेरा अपना है तो उसमें छालिया पिसी भी शामिल है। सही। तो बुनियादी तौर पर पान का पत्ता जो है ये जिस्म की आसाबी निज़ाम को कंट्रोल करने के लिए होता था, इसके पीछे एक डंडी सी होती है, ये है ना? और वो ये जो डंडी है, इस डंडी का खासा ये है कि अमूमन जो तिल हो जाते हैं ऐसे महा से, कील महा से जो हो जाते हैं, तो इसका कोना तोड़ के और उसमें मामूली सा पान वाले से चूना लेके आप उन जगहों पे लगाएं तो तिल झड़ जाते हैं। अच्छा। तो ये इस तरीके से वहाँ भी इसका जैसे मैंने अभी बताया कि ये एंटी कोलेस्ट्रॉल भी है, तो इसको कैसे खाना चाहिए अगर कोई चाहे कि दवा के लिए? तो तौर पे सुलेमानी पान यानी कि सिर्फ इसका पत्ता लीजिए और इसमें सिर्फ सौंफ डाल के अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके फायदा मंद है, आपके हाजमे के लिए, आपके जिगर के लिए और आपके कोलेस्ट्रॉल का लेवल। और बच्चों के लिए जो है जैसे पान का पत्ता हल्का सा गर्म करके उस पर सरसों का तेल लगा के जिस सर्दियों में उनके सीने पे बांधते हैं तो वो सर्दी जो लग जाती है, ठंड लग जाती है, तो वो ठंड उसकी निकाल देता है। अच्छा खूबसूरती के लिए भी ये किसी तरह से इस्तेमाल हो सकता है? खूबसूरती के लिए जब बचपन जो हम सुन रहे थे हमारे घरों में पान लगा हुआ करता था, जो उसकी जो वो है टहनी जो होती है जिसे कहते हैं ना, जो पीछे लगा हुआ था जो थोड़ा सा टुकड़ा होता है लकड़ी जो होती है, वो हमें कहा जाता था रोजाना खाना है। अच्छा। हम उसको तोड़ते थे और वो खाया जाता था, हमारे यहाँ किसी के चेहरे पे कभी कोई दाना नहीं निकला। अच्छा सिर्फ पान के डंठल खाने की जो डंडी होती है उसको बस रोजाना सुबह खाना होता था लाजमी, ये मतलब सबके लिए मतलब एक ऑर्डर उठ के ये खाना है तोड़ के। अच्छा। पान का पत्ता नानी को दिया जाता था और वो टहनियाँ बच्चों को खिलाई जाती थी, उससे उनकी स्किन के कोई बीमारी नहीं होती थी। बिल्कुल सही। और सही, और बहुत पान सारी। का पत्ता जो होता है घर में मच्छर हो जाते हैं, मक्खियाँ हो जाती हैं, तो आप कोयला गर्म कर लें और किसी बर्तन में कोई मिट्टी की प्याली में कोयला गर्म करके रख लें, उसमें थोड़ा सा आप ऑयल डालें, पान का पत्ता रख दें घर के किसी कोने में रख दें, तो आपके मच्छर और जितने भी आपके भाग जाते हैं। वाह क्या बात है। और क्या रंगदार किस्म के हमारे ये नगेट्स हैं, वो तैयार हो रहे हैं, बहुत खूबसूरत देखने में लग रहे हैं। अमेरिकी ना जायके में भी ये बड़े डिफरेंट से अच्छे होंगे और आपको कहीं से नहीं लगेगा कि इसके अंदर हमने क्या शामिल किया गया है, सारी चीजों को हमने पीस लिया, क्योंकि देखने में वो इतने मजे के ब्राउन ब्राउन से लग रहे हैं कि जैसे लग रहा है कि पता नहीं हमने किस बनाए हैं। आलू का भी कलर इसमें बहुत अच्छा आ गया है, आलू नहीं लग रहा है, चुकंदर की वजह से उसका कलर आ गया, उसकी वजह से उसका कलर बड़ा, और जायका भी बड़ा अच्छा होता है, डिफरेंट होता है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है इसका। कभी आप अपने घर पे मेहमान आए तो उनको भी खिलाएं, उनको भी बहुत पसंद आएंगे, बताएंगे भी बाद में बताएंगे बनाया कैसे है आपने जब आपकी वो रेसिपी। और ये भी बताइएगा साथ के रेसिपी किसकी है, किसकी है, तो उन्हें पता चल जाएगा कि वो शेफ जो है ना, तो इसी तरह की डिफरेंट चीजें, कोई भी चीज जाया नहीं होती, कोई भी
आया नहीं होती, बस आपको इस्तेमाल करने का तरीका आना चाहिए, उनकी अफादियत होनी चाहिए, तो वो चीज़ सोने से भी ज्यादा महंगी हो जाती है। बिल्कुल सही। जब आपके उसका उसके रास पता लगेंगे कि कितनी फायदे की चीज है। बिल्कुल सही। सो थैंक यू सो मच, आपका हकीम अब्दुल बासित साहब आप साथ रहे, आपने हमसे पत्तों से, बीजों से, सेहत और छिलकों से निखार डिस्कस किया, मैं कुल राहिल साहिबा आपका बहुत शुक्रिया, और शेफ फरा आपका भी शुक्रिया। लेकिन हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बारे में हम आएंगे तो हम ये कुछ चीजें आपको बताते हुए आपसे इजाजत देंगे। जनाब हमने आपको बताया आज के बीजों से पाएंगे आप खूबसूरती, पत्तों से आप पाएंगे चेहरे पे निखार, और उसके साथ और छिलके जो है वो आपको देंगे हुस्न, और ये तमाम चीजें हमारे एक्सपर्ट्स ने आपके साथ शेयर की। कुछ रह तो नहीं गया कहीं, कोई कोई छिलका ऐसा तो नहीं जो हमने मिस कर दिया? अभी तो बेतहाशा छिलके हैं, बहुत सारी चीजें। अच्छा, अनलिमिटेड, जैसे अब पान के छिलके से खांसी का जो बड़ा जबरदस्त एक दवा बनती है, शरबत बनता है। वो कैसे बनता है? पान के पत्ते ले लें, पान के पत्ते, पान का छिलका करें, सॉरी, पान के पत्ते आप ले लिए और उसको जो है एक ग्लास पानी में डाला छोटे टुकड़े करके, उसमें दालचीनी, इलायची, लौंग डाल के उसको खूब पका लिया, जब वो हाफ रह जाएगा आधा उसको छान लीजिए, सुबह दोपहर शाम एक एक चमचा पिला। ये ड्राई कफ के लिए, हर तरह की खांसी के लिए, जब आपके बलगम हो रहा है, खुश खांसी है, अटक रहा है या कुछ दर्द हो रहा है, या जैसे बहुत जैसे कहना चाहिए खरखराहट सी हो रही है, खांसी जो भी सर्दियों में खासकर जो मौसम चेंज होता है खांसी शुरू हो जाती है, उसके लिए बेस्ट, उसके लिए जबरदस्त। अच्छा जी, नीम के पत्ते भी तो होते हैं हकीम साहब, और वो बड़े फायदेमंद है, सुना है कि उसको लगाने से बालों में या किसी भी तरह की फंगल इन्फेक्शन नहीं होती। दुनिया में नीम की अहमियत जो है इतनी ज़्यादा है कि इंटरनेशनली जो WHO की रिपोर्ट्स हैं, तमाम चीज़ें आपने जो, तो इसमें समझे कि ब्लड के लिए नीम से बेहतर कोई चीज। अच्छा, खाने में भी पिए भी जा सकते हैं, एक्सटर्नल इंटरनल दोनों। अच्छा, तो इसमें जो सबसे पहली चीज़ ये, इसकी जो छाल होती है, इसकी जो गोंद होती है नीम के दरख्त की, वो भी उसकी भी दवा बनती है, और इसके जो कौले कौले से जो पत्ते होते हैं वो अगर 11 पे और 3 अदद काली मिर्ची उसको लपेट के आप खा लें तो शुगर का खात्मा होता है। इसी तरीके से खसरा या मेजल्स बच्चों को अगर निकल जाए तो उसमें उमूमन आँखों पे असर आने लगता है, दाने आने लगते हैं, उसमें बिनाई भी चली जाती है, तो उसकी बेहतरीन दवा ये है कि आप नीम की पत्तियाँ लीजिए, उसे पानी में उबाल के और उसको पोटली सी बना के उससे टकोर कीजिए। इसी तरीके से अगर आपको जल्दी मामलात हैं यानी कि स्किन प्रॉब्लम्स हैं तो उसके लिए पत्ते आप पानी में उबाल के और उस पानी से जो है आप बात कीजिए, और उसकी जो टहनी है वो अगर आप घर पे जहाँ पे हवा क्रॉस होती है उस जगह पे अमूमन जिन बच्चों को मेजल्स निकलते हैं या कोई और प्रॉब्लम हो जाता है बच्चों को तो उधर लटका दिया जाता है कि उधर से हवा दूसरों तक नहीं मिलती। इसमें दो चीजें अच्छा कि यार हम अपने घरों में आसपास के नीम का दरख्त लगाइए, उसके साथ जो है तुलसी के दरख्त की भी अहमियत है कि अगर जैसे डेंगू का मसला था, मैंने कई दफ़ा पहले लाहौर में भी मैंने ये बात की थी कि जो तुलसी है ना वो बेसिकली ये है कि आप उसको घर घर में रखिए, उससे जो है मच्छर घर में दाखिल नहीं होता। अच्छा, ये वही चीज़ है, तो इसका पौधा घर पे रखना चाहिए। अच्छा, एक बड़ी अहम बात बताऊँ, पत्तों पर बात आई कि हम दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा पत्ता यूज होता है चाय में। अच्छा, चाय की पत्ती। तो चाय की जो पत्ती है या ग्रीन टी है या लेमन ग्रास है, ये क्या है? ये बेसिकली पत्ते हैं। तो इसके तो कई खासे हैं, कई फायदे हैं, देखें हम तो आदि हैं ये पत्ते का, हम पत्ते ही पी रहे हैं। तो इसमें ये है कि अगर आप किसी सफर में कहीं जा रहे हैं, अगर आपको मोशन हो जाए, आप कुछ नहीं, आप किसी भी होटल में रुकेंगे, भाई एक चमचा पत्ती दे दो, आपने हाथ में पत्ती ली और फांक के और पानी से पी लिए, आपके मोशन 10 मिनट में रुक जाए। तो ये इसके फायदे होते हैं। और कहवा के ऊपर आपने देखा कि ग्रीन टी के ऊपर बड़ी ये है कि ये वेट रिड्यूसिंग के लिए बहुत अच्छी होती है, दिल के वॉल्व के लिए बहुत अच्छी है। इसी तरीके से लेमन ग्रास जो है वो ये भी पत्ते होते हैं, ये आप घर पे लगा लीजिए, लंबी लंबी सी घास होती है, तो वो आप घर पे लगा लें, वो ताज़े ताज़े आप लें और वो गर्म पानी में उबाल के आप पियेंगे तो उसके भी बहुत फायदे हैं वेट के हिसाब से, और जाहिर बात है ओबेसिटी जैसे हो गई उसके लिए बहुत बहुत जबरदस्त। अच्छा, तुलसी के पत्तों की बात हुई, हिंदुओं का एक जो है ना मुकद्दस पौधा घर में रखा, घर में रखते हैं, और सिर्फ रखते नहीं, उसकी
बाकायदा पूजा करते हैं, तो इतना उसे रखना चाहिए जिसे वासित भाई ने कहा उसके फायदे हैं। और अगर उसके पत्ते जो कुंपले कहलाती हैं वो सुबह उठ के 7 अदद खा ली जाए, फ्रेश जो है उसी वक्त तोड़ के आपने 7 अदद खानी है, बीपी हाई हो रहा हो या लो हो रहा हो वो बिल्कुल बैलेंस कर देता है। दोनों तरह के पेशेंट्स खाते हैं सही, तो पूरा दिन उनका बीपी नॉर्मल रहेगा। उसके अलावा तुलसी के जो पत्ते हैं एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल तो होते हैं, उसका रस निकाल लें, जूस निकाल लें, उस जूस को जो है आपने आंवला के साथ, आंवला जूस के साथ पिगमेंटेशन पर अगर आप लगाना शुरू करते हैं, उसी को पीना शुरू करते हैं, तो पिगमेंटेशन बहुत तेजी के साथ खत्म हो जाती है। बिल्कुल सही है। अच्छा फरा, मैंने तो ये भी सुना है कि इसमें बहुत जबरदस्त एंटी डिप्रेसेंट भी होते हैं। बिल्कुल, जो लेटेस्ट एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन आ रही है वो बेसिकली जो है वो बेजल लीव से ही, उसका कहवा भी पिया जाता है। कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता की बहुत ज्यादा अहमियत है। कड़ी पत्ता, नीम का पत्ता और तुलसी का पत्ता अगर आप सरसों के तेल में पका लें और उसको ऑयल अगर बालों में लगाएं, बालों के लिए बहुत, आपको तो ठंडक का एहसास भी देता है, उससे आपके जुए खत्म होते हैं, बाल लंबे घने और काले भी होते हैं, बहुत ज्यादा फायदा भी होता है। और सर में इचिंग या खारिश या इस तरह के जो मसले होते हैं वो सारे मसले खत्म हो जाते हैं। वाह जबरदस्त जी, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आप लोगों का, यू मेड आवर डे। इसलिए कि वो तमाम चीजें जो हमें बेकार लगती हैं, फालतू लगती हैं, और वो तमाम चीजें जो कि दुनिया में इस्तेमाल हो रही हैं, सेहत के लिए हमने आज कुछ उनका तस्करा किया आपके साथ। होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। अपना रखिएगा ख्याल, मिलेंगे इंशाल्लाह कल फिर आपसे किसी और टॉपिक, कुछ और मेहमानों के साथ। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज। वक्त बदलने वाला है, कोई अपना आने वाला है, रिश्तों को